Thank you.
surf away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. Here I am, here I stand. Lord, my life is in your hand. Lord, I'm longing to see your desire revealed in me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. Take my heart, take my life as a living sacrifice. All my dream, all my plan, Lord, I bless them in your hand. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. I give myself away. I give myself away so you can use me. My life is not my own, to you I belong. I give myself, I give myself to you. My life is not my own, to you I belong. I give myself, I give myself to you. My life is not my own, to you I belong. I give myself, I give myself to you. Oh, I give myself away. I give myself away so you can use me. God bless you. Your eye is on the sparrow, and your hand, it comforts me. From the ends of the earth to the depth of my, let your mercy and strength be seen. You call me to your purpose, as angels understand. For your glory, may you draw men as your love and grace demand. And I will run to you, to your words of truth, not by might, not by power, but by the Spirit of God. Yes,
बात तो जरूर मिलते हैं लेकिन क्यों ना हम अभी मिल सकते हैं. Let there be love shed among us. Let there be love in our heart. May now your आगे पीछे there be love shed among us.
God bless all of you. परमेश्वर आप सभी को आशीष करे. Are you happy this morning? क्या आप आज के सुबह में खुश है? Amen. So because of God is with us. क्योंकि हमारा परमेश्वर हमारे संग है. And still he is gracious to each and every one. आज भी हमारे सभी के लिए वो अनुग्रहकारी ठहरता है. This morning we will just when we are standing we will open our Bible. और आज सुबह हम जब खड़े हैं हमारे शास्त्र में से खोलेंगे. John chapter 6. John's Gospel chapter 6. यूहन्ना का सुसमाचार उसका छठा अध्याय. And we are going to read from verse 60th to 70th. और 60 से लेकर 70वें वचन तक हम लोग पढ़ने जा रहे हैं. John's Gospel chapter 6. और यूहन्ना का सुसमाचार उसका छठा अध्याय. 60 to 70. और 60 से लेकर 70 तक कोई पढ़ सकता है हिंदी में? इसलिए उसके चेलों में से बहुतों ने सुनकर कहा कि यह बात नागवार है, इसे कौन सुन सकता है। यीशु ने अपने मन में यह जानकर कि मेरे चेले आपस में इस बात पर कुड़कुड़ाते हैं उनसे पूछा, क्या इस बात से तुम्हें ठोकर लगती है? और यदि तुम मनुष्य के पुत्र को जहां वह पहले था वह ऊपर जाते देखोगे तो क्या होगा? Amen. May God bless His word. और परमेश्वर अपने वचन को आशीष करे. Our request, elder brother, प्रार्थना करेंगे हमारे लिए. पीछे दीजिए माइक. Brother Japanda, Eddie, प्रार्थना करेंगे बच्चों. मैसेज करिए प्रभु जी, धन्यवाद करता है ये शाम का समय करना कठिन समय करना सबको करते, इसलिए धन्यवाद प्रभु जी. आपका कृपा है, आपका प्रेम है. अकेले समय करने जो नबी का द्वार से जो अंदर से नाश करने से पहले नबी को भेजा, नबी को इंडिया को मैं भेजा 1964 में दो में प्रभु जी आपका कृपा है. नौ के समय के अंदर भी 120 साल पानी में नाश होने वाले अभी भी समय दे रहे हैं, ये अंगार के कलर यू बचा रहे, इसलिए धन्यवाद. पास्टर को अभिषेक करो, सब शरीर को शक्ति बल देकर ये सही भी तुझे अक्षर करने के लिए उसको आह्वान कर सब भय सब लोग को एक एक हत्या होकर मैंने सब लोग को प्रार्थना करते हुए प्रभु पास्टर के लिए आते आह्वान कर प्रभु. ये वोटर को हाथ पे देते हैं, आपका कंट्रोल लेकर कोई भी साइकिल का जो स्पिरिट है अंदर नहीं आना चाहिए. आपका देवदूत पार कर तुम समझ सारा बात आपका सबको आरोग्य देकर तुम चलाओ परमेश्वर आप सभी को आशीष करे. I hope that you are studying the message, whatever it has been preached. मैं आशा करता हूँ कि जो भी संदेश प्रचार जा रहा है यहाँ पर आप उसके पर मनन कर रहे हैं, अध्ययन कर रहे हैं. Are you studying, meditating on that? क्या उसके पर अध्ययन, उसके पर अभ्यास आपका चालू है? Amen. God bless all of you. परमेश्वर आप सभी को आशीष करे. Sometimes when you come to the pulpit with a real prayer, with a prayer. और जब भी हम लोग कभी के बार ऐसे प्रार्थना के साथ में पुलपिट के पास आते हैं और परमेश्वर हमारे मन के अंदर हृदय के अंदर कुछ बातों को डाल देता है. और जब भी प्रचारक यहाँ पर आता है वो मांगता है परमेश्वर से कि प्रभु मैं क्या बोलूं.
And then sometimes God will just give us the inspiration through His Holy Spirit. और कभी कभी परमेश्वर कभी कभी उसके पवित्र आत्मा से हमें उत्तेजना देते हैं. But when you come to the pulpit, it is sometimes very difficult to speak. और कभी कभी ऐसा भी होता है कि पुलपिट के ऊपर आने के बाद में उस बातों को प्रचार करना बहुत कठिन हो जाता है. Because see, when pastor and the congregation, they are from one family. और जब भी पास्टर और उसके जो कांग्रेगेशन है एक परिवार का भाग है. So sometimes when you know that for me, I will say that most of the brother and sister, they prayed for me, for my family. और मैं विश्वास करता हूं कि ज्यादातर भाई और बहने मेरे लिए और मेरे परिवार के लिए प्रार्थना करते हैं. And every time they are standing with me. और हर एक बार मेरे साथ में वो खड़े हो जाते हैं. In my good time, in my bad time. मेरे अच्छे दिनों में बुरे दिनों में. Many times they will call and inquire about my life, my family, my health. और बहुत बार कॉल करके मेरी पूछताछ करते हैं मेरे सेहत के बारे में मेरे बारे में. And every time they will try to help me. और हर एक बार मेरी मदद करने की कोशिश करते हैं. And I can see they love me also. और मैं जानता हूं और मैं देख सकता हूं कि वो मुझसे प्रेम करते हैं. But when something comes here to speak. लेकिन जब भी ऐसा मौका आता है या ऐसे स्थिति आती कि यहां से मैं कुछ बोलूं. To speak about the truth. इस सच्चाई के बारे में बोलूं. That's a very difficult part. तो ये बहुत कठिन भाग होता है. When we were in the world, और जब भी हम लोग दुनिया में थे, some of my friend, और कुछ मेरे मित्र, they were telling me one story, और मुझे एक कहानी बता रहे थे. You know that I don't waste my time in telling the story. और मैं कहानी बताने में मैं मेरा समय गवाता नहीं. Because I got so many things to speak. क्योंकि मेरे पास में बहुत कुछ बोलने के लिए बहुत बातें हैं. But I will just say it in Hindi and Robin will just interpret it. और मैं इसको हिंदी में कहूंगा और रॉबिन इंग्लिश में इंटरप्रेट करेगा. So, एक बार एक फैमिली के अंदर पति जो ड्रंकर्ड था. There was a family with a husband who was a drunkard. And they had a little boy. और उनका एक छोटा बेटा था. The man was having a bad habit of drinking and just after coming home, he was every time beating his wife. और वो मनुष्य को ऐसी गंदी आदत थी, बुरी आदत थी कि वो जब पी कर आता था वो घर में मारता था. Even the son couldn't see that one. और वो बेटा भी उस ऐसे स्थिति को देख नहीं सकता. The suffering of the mother. उसके माँ की जो ऐसे उसको तकलीफ ऐसे जा रही. And the father is having such a bad habit to drink and come and just hit the mother. और पिता की इतनी बुरी आदत है जो आप पीकर आके आता है और मारता है. Many times she माँ को मारता है. And crying and sometimes bleeding. और बहुत बार वो रोती है और कभी कभी ऐसे लहू लुहान हो जाती है. So one day. लेकिन एक दिन द ड्रंकर्ड फेलो ही ब्रॉट मटन. और एक दिन उस पियकर ने मटन ले आया. एंड देन ही टोल्ड हिज वाइफ यू मस्ट कुक इट. और उसने अपने पत्नी को बोला कि तुझे इसे बनाना होगा. एंड देन ही गेव दैट मटन एंड ही वेंट आउटसाइड. और उसने उसको पकाने के लिए मटन दे दिया और बाहर चले गया. द वाइफ वॉज जस्ट लिटिल बिट बिजी. और पत्नी थोड़ा कामकाज में व्यस्त थी. In the meantime, the dog came and eaten that meat. और वो तभी एक कुत्ता आया और उसने उस मटन को खा लिया. And it was a problem, no mutton. और अभी समस्या हो गई कि अभी मटन बचा नहीं कुछ बनाने के लिए. Yes, one and half hour, husband is going to come. और डेढ़ घंटे में अभी पति आने वाला है. Now what to do? अब क्या करेंगे? Now the boy and the mother, they were in the house. और लड़का और उसकी माँ उस घर के अंदर थे. We don't have any money to just buy the meat. अभी हमारे पास में पैसा नहीं है कि वो मटन जाकर खरीद लाए. So there has to be something done. तो अभी कुछ हमको करना होगा. From where they will bring the mutton? कहाँ से वो मटन ले आएंगे? This wife got some ideas. She took the dog and killed that dog. और उस स्त्री को उस माँ को कुछ युक्ति सूझी और उसने उस कुत्ते को मारा. And she took the dog's meat and cooked it. और वो कुत्ते का वो मटन लेकर उसने उसको बनाया पकाया. Everything was meal was ready. और खाना तैयार हो गया. And the husband came with a drunken position. और वो पति पिए हुए स्थिति के अंदर वहां पहुंचा घर पर आया. And sat down for eating. और खाने के लिए वहां बैठ गया. Now the boy was
looking at the mother and the father. और बेटा जो है वो माँ की तरफ देख रहा है और अपने बाप की तरफ देख रहा है. It's a problem. अभी समस्या है. Shall I tell the daddy? और क्या मैं अपने पिता को बताऊं? Daddy, this is a dog's meat. पिताजी ये तो कुत्ते का मटन है. But he was thinking. और लेकिन वो सोच रहा है. Because daddy was drunk. क्योंकि पिता पिया हुआ है. If I will tell the daddy, tell daddy. और मैं अगर पिता को ये बात बताऊं सच्चाई असलियत बताऊं कि ये कुत्ते का मटन है. Then daddy is going to beat my mother. तो वो पिताजी वो माँ को मारेगा. He will beat and beat and beat and. और उसको मारेगा और मारेगा और उसको चोट पहुंचाएगा. Mother said that don't tell daddy. और माँ ने कहा पहले उसे कि पिताजी को नहीं बोलो. So the boy was in a problem in a 2 months. और वो लड़का जो है वो तकलीफ में आ गया. दो उसके विचार उसके मन में Shall आ गया. Shall I tell daddy the truth? क्या मैं सच्चाई अपने पिता को बताऊं? Shall I keep quiet? या मैं चुप बैठूं? So the saying goes like this. और वो कहावत ऐसी है. If I will tell the truth, अगर मैं सच्चाई बताऊं, Daddy, this is a dog's meat. कि एक पिताजी ये कुत्ते का मांस है. Then mother gets the beating. तो माँ को मार पड़ेगा. And if I will not tell the truth, अगर मैं सच्चाई नहीं बताऊं, then the father is a dog's meat. तो पिताजी वो कुत्ते का मांस खाएगा. So it is a really problematic sometimes. तो ये बहुत समस्या की बात होती है कभी कभी. I am in that position. मैं उस स्थिति के अंदर होता हूँ जैसा वो लड़का था. So what to tell? कि अभी किस कैसे बताऊं? What to preach? क्या प्रचार करूं? If I will not preach, अगर मैं उसको ना प्रचार करूं, shall I preach the truth? क्या मैं सच्चाई को प्रचार करूं? If I will not preach the truth, अगर मैं सच्चाई को प्रचार ना करूं, then the people may go to hell. तो लोग नरक के अंदर चले जाएंगे. If I will tell the truth, अगर मैं सच्चाई को बोलूं, that gets the beating. तो मार पड़ेगी. You understand? क्या आप समझ रहे? If tell the truth to daddy, अगर मैं पिताजी को सच्चाई बताऊं, then mother gets beating. तो माँ को मार पड़ेगा. If he doesn't tell the truth, अगर वो सच्चाई नहीं बोलता, then father is the dog's meat. तो पिताजी कुत्ते का मांस खाएगा. So I want you to know. और मैं आपको आप चाहता हूं कि आप इस बात को समझे कि कोई अगर सच्चाई के साथ आता है. Shall I keep quiet or shall I tell the truth? क्या मैं चुप बैठूं या मैं सच्चाई को बताऊं? If the hell is open, अगर नर्क खुला है. Almost we are on the brink of the hell. और लगभग हम उस नर्क के उस किनारे के ऊपर आ पहुंचे. If I will not tell the truth, अगर मैं आपको सच्चाई नहीं बताऊं. And the truth is the word of God. और सच्चाई परमेश्वर का वचन है. If we will not preach the truth, अगर हम सच्चाई का प्रचार ना करें. So what he had just called and appointed, तो क्यों उसने हमें यहाँ पर बुलाया और नियुक्त किया है. Then, if I will not preach the truth, अगर मैं सच्चाई को ना प्रचार करूं, then I am not a faithful servant. तो मैं विश्वास योग्य दास नहीं हूं. But I love. लेकिन मैं अपने लोगों से मैं प्रेम करता हूं. I love my brother, sister. मेरे भाइयों बहनों से मैं प्रेम करता हूं. I love my family. और मेरे परिवार से मैं प्रेम करता हूं. I love all my brother, sisters. और सारे मेरे भाई बहनों से मैं प्रेम करता हूं. And that is the reason. और इसी कारण. Whatever it may be. जो भी कुछ होगा. I may get some of the different kinds of reaction. और मुझे कुछ कुछ ऐसे reactions मिलेंगे. Some of their hearts will be hardened for me. और कुछ लोगों के हृदय मेरे तरफ मेरे प्रति कठोर हो जाएंगे. Some of them, they may turn their face from me. और कुछ लोग मुझसे अपना मुख फेर लेंगे. Some of them, they will not shake a hand with me. और कुछ लोग मेरे साथ में हाथ नहीं मिलाएंगे. I want to tell you. लेकिन मैं आपसे कहना चाहता हूँ. Jesus loves you and me. यीशु मसीह आपसे और मुझसे प्रेम He करता loves है. You and me. वो मुझसे और आपसे He प्रेम paid करता the है. Price. उसने दाम चुकाया. He gave us the grace. उसने हमें अनुग्रह दिया. This third pull message is the message of grace upon grace. ये तीसरा खिंचाव का संदेश ये अनुग्रह के ऊपर अनुग्रह का संदेश so है. We have to just do anything whatever you and me can do. हमको जो भी हम कर सकते हमारे ताकत में हमें करना है. That in the fellowship, each and every person must be saved. ताकि इस कलीसिया के अंदर हर एक व्यक्ति बचाए जाए. Must be
washed by the blood of Jesus Christ. यीशु मसीह के खून के द्वारा वो शुद्ध किया जाए. Must be sealed with the blood of Jesus Christ. और यीशु मसीह के खून से वो मोहर बंद हो जाए. Because where we are crossing the river Jordan. जब ही हम उस यर्दन नदी को पार कर रहे हैं. This river Jordan is a river of death. और ये जो यर्दन नदी है ये मृत्यु की नदी है. And that Jordan. और ये यर्दन is having lots of cruel crocodiles. उसके अंदर बहुत ऐसे मगरमच्छ है. Just like in Nile at the time when Moses was a baby. जैसे नील नदी के अंदर जब मूसा एक बालक था. Lots of children that died. They were killed by the cruel crocodile. बहुत सारे बच्चे वहां पर मारे गए उस मगरमच्छों के द्वारा. This crocodile. और ये मगरमच्छ. Is nothing but the devil and all these bad spirits. और ये और कुछ नहीं लेकिन ये शैतान है और उसके सारे बुरे आत्माएं हैं. All these demonic powers. और सारी ये बुरी आत्माएं हैं. They want to devour the children of God. और वो परमेश्वर के बच्चों को खाना चाहते हैं. Whom God loves. जिससे परमेश्वर प्रेम करता है. And he doesn't want any to be perished. और वो नहीं चाहता कि किसी का भी नाश होए. But this river is full of the crocodile. लेकिन ये जो नदी है मगरमच्छों से भरी हुई है. I want to ask you sincerely. मैं आपसे ईमानदारी से पूछना चाहता हूँ. I want to tell you sincerely. और मैं ईमानदारी से भी आपसे कहना चाहता हूँ. When I seen this mobile. और जब मैं इस मोबाइल को देखता हूँ. That one day we were seeing that animal wild animal, how they live. और हम लोग एक बार देख रहे थे कैसे जंगली पशु जीते हैं. And in that documentary. और उस documentary के अंदर. They had shown there is a river. और उन्होंने दिखाया बताया कि कैसे वो नदी बह रही है. All the water and water is gushing out. और पानी ये सब जोर से बह रहा है. And in that river. और नदी के अंदर. Hundreds and hundreds of the buffaloes or cows, what kind of animal I don't know. और they were just gathered over there. और वहाँ पर हजारों सैकड़ों और हजारों हजारों ऐसे उस वो जानवर उस किनारे के ऊपर एकत्रित है. Countless. और ऐसे बिल्कुल अनगिनत जानवर है. And there is a certain place where they have to cross. और एक ऐसा स्थान है जहाँ पर उनको उस नदी को पार करना है. Anywhere they cannot cross because there is no place. और दूसरे बाजू से वो उसको पार नहीं कर सकते क्योंकि वहाँ पर जगह नहीं है. And all the hundreds and hundreds of animals they came to the river. और हजारों हजारों वो जानवर उस नदी के पास आते हैं. They said there is no way for here to cross. और वहाँ पर उनको जगह नहीं है उसको पार करने के लिए. There is no place to cross. और उस तरफ भी कोई जगह नहीं है पार करने को. But this is the only passage from where we have to cross. लेकिन सिर्फ इतना सकरा जो भाग है जिसमें से वो उसको पार कर सकते हैं. But I could see that when as soon as they gather in hundreds and hundreds of numbers. और हजारों हजारों जब भी उनकी तादाद वहां पर एकत्रित होती है. They were hundreds of crocodiles. और वहां पर सैकड़ों मगरमच्छ वहां पर तैयार है. Hundreds of crocodile, big one. और बड़े बड़े मगरमच्छ है. And they were waiting. और वो रुके हैं. They were waiting. और रुके हैं. When these animals are jumping in the water. जब वो प्राणी उसके अंदर कूदते हैं विल्डर बीस्ट. And with that in the crowd. और उस भीड़ के अंदर. With the mothers there are little ones also. और माँ के साथ में उनके छोटे बच्चे भी हैं. Probably they were just depending upon mother. और शायद वो अपने माँ के ऊपर निर्भरित है. And they are going anywhere with the mother. और कहीं भी जाते हैं वो माँ के साथ जाते हैं. And they travel with the mother. और माँ के साथ में जाते हैं उसके साथ बैठते हैं खाते हैं. But now it's a question about crossing the river. लेकिन अभी सवाल है उस नदी को पार करने का. It's the question of the death and life. और ये जीवन और मृत्यु का सवाल है. Whether to die or to escape from the death. या मर जाए या उस मृत्यु में से पार हो जाए. So then I've seen that one. और मैंने उस बात को घटना को देखा. Even the mother was standing. और माता भी ऐसी खड़ी है. Hundreds of them, they were और हजारों उसके तरफ देख रहे हैं. And they were trying to, but they were scared to jump. जाने की कोशिश करते लेकिन डर रहे हैं. Because the crocodiles. क्योंकि मगरमच्छ वहां पर they were ready to devour. वो तैयार है वहां पर उनको खाने Once के लिए. They catch, you cannot escape. एक बार उन्होंने पकड़ लिया आप उसके अंदर से छूट नहीं सकते. If you will be caught up into the devil's web. अगर शैतान के उस जाल के अंदर अगर एक बार फंस जाओ and it jaws, उसके चबड़े के अंदर your life has been finished. तो आपका जीवन खत्म हो जाएगा. So they were thinking how to go. और वो सोच रहे कि कैसे जाए. And probably someone must be leader.
और कोई उनके अंदर अगुवा हो सकता है और शायद उनके परिवार के लोग होंगे लेकिन जब ही वो उस अगुए ने उसके अंदर कूद लिया ये बहुत वो घातक बात थी लेकिन कैसे भी कुछ उनको तो उसमें से पार करना है आपको भी उस यरदन नदी को पार करना ही है हमको उस दरार में से जाना है क्योंकि वहां पर एक जगह है हमारे लिए और एक आशीष का जगह हमारे लिए है उस यरदन नदी के पार जहां पर एलिया महिमा के अंदर उठाएगा लेकिन उसको पार किए बिना आप जा नहीं सकते अगर आप पीछे छूट जाओ तो आप खो जाएंगे अगर उस नदी में से जाते हैं यरदन में से तो ये बहुत घातक है लेकिन एवरीवन हैज टू क्रॉस लेकिन हर एक को उसमें से जाना है हाउ यू विल क्रॉस कैसे आप पार करोगे Then I saw. और मैंने ऐसा दृश्य देखा. 100 they jumped. जब इस सैकड़ों उसके अंदर कूद गए. And they were struggling. They were scared. Looking. और यहाँ वहाँ डर के घबरा रहे और कोशिश कर रहे. They were jumping from one another. और एक के ऊपर एक ऐसे कूद रहे. Some of the crocodiles they were holding them. और कुछ मगरमच्छों ने किसी को पकड़ लिया. और खींच रहे. But these hundreds of them they were crossing. लेकिन सैकड़ों उसमें से पार करने की कोशिश कर रहे. And what I seen when they come. और जब भी मैंने देखा कि उसमें से वो निकल गए कुछ द मदर वॉज सेव्ड और वो माता इसे देख रही है प्रोबेबली फादर वॉज सेव्ड और शायद पिताजी बच गया बट द लिटिल वन वे दे वर लेफ्ट बिहाइंड लेकिन जो छोटे वो पीछे रह गए एंड दे वर लुकिंग और वो देख रहे दे वर लुकिंग बिहाइंड और पीछे की तरफ देख रहे बट डैडी कैन नॉट हेल्प देम लेकिन पिताजी उनकी मदद नहीं कर सकता मदर कैन नॉट हेल्प देम माता उनकी मदद नहीं कर सकता सिस्टर लेट मी टेल यू चिल्ड्रन भाई और बहनों बच्चों मैं आपसे कहना चाहता हूं योर फादर योर पास्टर आपकी माता पिता नो वन कैन हेल्प यू कोई भी आपकी मदद When he right. himself is right now here to help you. जब ही उसकी आत्मा यहाँ पर चाहता है कि आपके प्राण बच जाए वो नहीं चाहता कि कोई भी नाश हो And he is a good shepherd. और ये वो अच्छा चरवाहा He wants to redeem you. वो चाहता है कि हमें छुटकारा He is the lion of tribe of Judah. और वो यहूदा वंश का सिंह है He is the son of David. और ये दाऊद का पुत्र है What David did when one of the lamb was just caught up in a by the lion. और दाऊद ने क्या किया जब उसके एक छोटे से भेड़ को उस शेर ने पकड़ लिया उसने अपने जीवन की परवाह नहीं की no उसने कहा कि अगर मैं मर जाऊं तो कोई परवाह नहीं है cruel, this animal, this cruel lion is not going to take लेकिन उसने कहा कि ये क्रूर जो शेर है वो मेरे उस भेड़ को नहीं ले सकता And he redeemed that land. और उसने उस भेड़ को छुटकारा दिया And none will be a ghost man. और कोई भी उससे भटकेगा नहीं Because these ships, these lambs are being numbered. क्योंकि ये भेड़ और ये जो मेमने हैं छोटे उनका उनकी गिनती हो चुकी All है the members have been numbered. और हर एक जो सदस्य उसके ऊपर गिनती हुई है और हर एक का नाम उस मेमने के जीवन की किताब में लिखा है और कोई भी खो नहीं सकता Those whose names have been inscribed in the Lamb's book of life by the blood of the Lamb. उस मेमने के जीवन के किताब के अंदर उसके खून के द्वारा लिखे गए no way for them to be lost. उनको बह जाने के लिए उनको खो जाने के लिए कोई भी रास्ता नहीं है demon, a hell can stand from the hand of Jesus. और कोई भी शैतान की अधोलोक की ताकत यीशु के हाथ से उनको खींच नहीं सकती Amen. और ये अंतिम समय का संदेश है When the message comes, जब ये संदेश आता है it's a life and death. वो जीवन और मृत्यु को ले आता है you have to decide it. हमको सोचना है Whether you want to be saved, कि हमको अगर क्या मैं बचाना चाहता हूँ you want to be remain in the old. या मुझे पीछे पुराने बातों में रह जाना है you want to cross the river Jordan. या तो उस नदी को पार करना यरदन को पार करना है लेकिन मुझे बताने चाहिए There are so many cruel crocodiles. ले बहुत सारे क्रूर मगरमच्छ हैं Demonic powers in the और शैतानी ताकत इस दुनिया के अंदर है Better you be sealed with the Holy Ghost. और अच्छा बात यह होगा कि आप उस पवित्र आत्मा से मुक्त हो जाएं Your life has to be hidden in the blood of Jesus कि तुम्हारा जीवन यीशु मसीह के खून के अंदर वो ढक जाए What happened? क्या हुआ Hundreds of children they were just और सैकड़ों बच्चे उस नील नदी के अंदर डाले गए ब्रदर ब्रैनम भाई ब्रैनम कहते
these crocodiles ye jo magarmach hai had become so fat wo aise mote ho gaye the let me tell you the devil became so fat aur mujhe batane dijiye ki shaitan itna mota ho gaya because he has eaten many Christians kyunki usne bahut sare Christi bachchon ko kha liya he devoured many Baptists and Methodists aur bahut sare Baptists aur Methodists Presbyterian Pentecost ko Christians ko kha liya so called end time aur bahut sare aise namdhari antim samay ke vishwasiyon ko bhi the devil became so fat aur shaitan itna mota ho gaya he became so fat aur itna mota ho gaya but let me tell you lekin bata dijiye when hundreds of children they were devoured and jab neel nadi ke andar sainkdon bacche kha liye the there is someone wahan par koi hai whose family is concerned jiska parivar khayal rakhta hai you must be concerned about your children hum apne bachchon ke bare mein khayal rakhna hai you must think about yourself hum apne bare mein khayal rakhna hai sochna hai your children hum apne bachchon ke bare mein sochna chahiye husband must think about the wife and the husband wife must think about the pati apne patni ke bare mein patni apne pati ke bare mein sochna chahiye and the children also aur bachchon ke bare mein bhi We must think about. हमको उनके बारे में सोचना है When hundreds of children they are dying, जब ये हजारों लोग बच्चे मर रहे हैं When crocodiles are eating, जब ये वो मगरमच्छ उनको खा रहे हैं Your child has to be thrown in the water, आपके बच्चे को फेंकना है उस पानी के अंदर So how your child can be saved? कैसा आपका बच्चा बच सकता What है What is the way? वो रास्ता क्या है बचने का Let me tell you, brother, sister. मुझे बताने दीजिए भाई और बहनों When this in a land of Egypt aur jab misr ke andar moses star aur musa ke samay ke andar these children were thrown aur ye bacche fek diye gaye eaten by the crocodile the demonic power aur us magarmachon ne unko khaya why this crocodile the same cruel crocodile the devil couldn't touch moses aur kyun wohi magarmach us musa ko sparsh nahi kar sake they were hundreds of them aur sekdo the You go to school. आप स्कूल में जाते हो Lots of demonic crocodiles. और बहुत सारे शैतानी मगरमच्छे हैं You go to your training. You go to your job. आप उस ट्रेनिंग के अंदर जाइए आपके काम के अंदर जाइए Go to the market. Go to business. मार्केट के अंदर जाइए आपके काम बिजनेस के अंदर जाइए This crocodile, that demonic power are waiting for you. और सारे जो मगरमच्छ है शैतानी आत्माएं आपको खाने के लिए तैयार है But why? लेकिन क्यों Moses. मूसा अ बेबी लिटिल बेबी और मूसा ये छोटे बालक और व्हाट ग्राउंड ही वाज सेव और किस आधार के ऊपर किस बात के ऊपर वो बचाया गया पेरेंट्स कैन नॉट सेव और माता पिता बचा नहीं सकते कैन नॉट सेव यू आपके माता पिता आपको बचा नहीं सकते बिकॉज़ दे आर नॉट सेवियर क्योंकि वो उद्धारक नहीं है योर पास्टर इज नॉट द सेवियर आपका पास्टर ये उद्धारक नहीं है योर डीकन एल्डर्स आर नॉट द सेवियर आपके डीकन एल्डर्स ये उद्धारक नहीं है अबाब हु केयर्स फॉर एक उद्धारक हमारे ऊपर है जो हमारा ख्याल रखता है ओनली ही कैन सेव योर वही बचा सकता है हमारे प्राण को फादर एंड और माता पिता मूसा के दे रियलाइज वी कैन नॉट सेव वो उन्होंने जान लिया कि हम बचा नहीं सकते और कारण इसी कारण दे हैड अ बर्डन फॉर देयर सन और उनके बेटे के लिए उनके ऊपर एक बोझ था यू नो दैट दे हैड अ बर्डन और आप जानते हैं उनके ऊपर एक बोझ था डू यू हैव अ बर्डन फॉर योर सन एंड डॉटर क्या आपके बेटे और बेटियों के लिए आपके पास में बोझ है फॉर यू फादर्स और आप पिताए डू यू हैव अ कंसर्न एंड बर्डन फॉर योर सन एंड डॉटर आपके बेटे और बेटियों के लिए क्या आपके पास में उनके लिए विचार है यू मदर्स और आप माताएं डू यू हैव अ बर्डन फॉर योर सन एंड डॉटर क्या आपके बेटे बेटियों के लिए आपके पास में बोझ है डू यू प्रे मच अबाउट देम क्या उनके लिए बहुत प्रार्थना डू यू नील डाउन एंड वीप एंड वीप फॉर देम क्या उनके लिए घुटने के ऊपर आकर रोते हैं ही विल सी योर हार्ट सिर्फ वो हमारे हृदय को देख सकता है। They will see your heart. वो हमारे हृदय को देख सकता है। If it is coming from the bottom of your heart. कि क्या वो ये हृदय के गहराई से आ रहा है? And if these tears are the real one or harsh one like और वो जान सकता है कि ये जो आंसू ये असली है झूठे है। If you will pray. अगर आप प्रार्थना करते हो together. कि साथ में then surely he is obligated to save. तो जरूर वो बचाने के लिए वो जरूर उपस्थित हो जाएगा। Let these demons and devil they just roam around your children. और आने दीजिए ये शैतान और अशुद्ध आत्माओं के आपके बच्चों के इर्द गिर्द Moses' mother and father. और मूसा के माता और पिता A little sister.
और उसकी छोटी बहन मिरियम Aaron probably और Aaron they said that family said और उस परिवार ने कहा मेरी children are perish बहुत सारे बच्चे नाश हो गए But Lord you gave this little baby लेकिन पर प्रभु तूने छोटे बालक को दिया we want his life to be saved हम चाहते हैं कि इसके जीवन को वो बच जाए after they knelt down और वो घुटने के ऊपर आ गए and they prepared a little basket और उन्होंने एक छोटे टोकरी को बनाया they made a little basket और उसने छोटे टोकरी को बनाया Jesus Christ has prepared a little basket for और यीशु मसीह ने एक छोटा छोटी टोकरी को हमारे लिए बनाया और हमारे लिए एक छोटी सी नाव को बनाया oh, brother, sister, भाई और बहनों he just heard the prayer और उसने प्रार्थना को सुना when they knelt down, जब वो घुटने के ऊपर आ गए and they prayed earnestly और उन्होंने बहुत व्याकुलता से प्रार्थना की Do you get a time to pray together? क्या आपको समय मिलता है साथ में बैठकर प्रार्थना करने के लिए does your husband, does your wife Pray together. क्या पति पत्नी साथ में बैठकर प्रार्थना करते हैं Do your children gather together? क्या आपके बच्चे एकत्रित आते हैं It's only the work of father and mother come to the church. और क्या सिर्फ माता पिता का काम है कि कलीसिया में आना And if the children they have gone wild, और ये बच्चे ऐसे बिल्कुल बिगड़ गए जब the children are roaming and here and there and market and seashore और बच्चे घूम रहे बाजार के अंदर और रास्ते के ऊपर और समुद्र किनारे and in the mall and और मॉल के अंदर और सिनेमा घरों के अंदर and the mother and father they are praying in the और माता पिता घर के अंदर प्रार्थना कर रहे हैं where are your children आपके बच्चे कहां पर है Where is your son? आपका बेटा कहां पर है Where is your daughter? आपकी बेटी कहां पर है Are they been sealed? क्या वो मोहर बंद हो गए हैं Are they been washed in the blood of Jesus Christ? क्या यीशु मसीह के खून में वो धोए गए हैं The father and mother after the prayer. और माता पिता प्रार्थना के बाद में Lord inspired them. और परमेश्वर ने उनको ऐसी उत्तेजना दी Make a little basket for कि एक छोटे उस बालक के लिए छोटी सी टोकरी बनाया और उन्होंने उस राल को लिया इनसाइड एंड आउटसाइड और अंदर से और बाहर से एंड द बेबी वाज इनसाइड द और बच्चे को उसके अंदर उन्होंने रख दिया द ब्लड ऑफ जीसस क्राइस्ट और यीशु मसीह का खून वाज सप्लाइड फ्रॉम द इनसाइड एंड आउटसाइड उसको अंदर से और बाहर से उसको लेट मी टेल यू ब्रदर्स एंड सिस्टर्स और मुझे बताने दीजिए व्हेन योर सन हैज बीन सील्ड इनसाइड और जब भी तुम्हारा बेटा अंदर उसको मोहर बंद कर दिया Let that baby, बाबा, may go from the river. और उसको उस बच्चे को उस नदी के अंदर जाने दीजिए और जो मगरमच्छ है वो यहाँ वहां घूम रहे हैं But praise Lord, और लेकिन परमेश्वर की स्तुति They cannot see baby. ये जो मगरमच्छ उस बालक को देख नहीं सकते They cannot see. और वो देख नहीं सकते The reason, और कारण ये Because it has been sealed inside. क्योंकि वो वहां पर मोर बंद हो गए the devil is sealed outside. और ये शैतान बाहर बंद हो गया devil cannot come inside. शैतान अंदर आ नहीं सकता devil cannot come in the seal. शैतान उस मोर के अंदर नहीं आ सकता Many times we say that, oh, Satan did this thing, that thing to me. और बहुत बार ऐसे लोग कहते हैं कि शैतान ने मुझे ऐसा किया वैसे किया If you have been sealed, अगर आप बचाए गए मोर बंद हो गए can do something inside कैसे शैतान अंदर आके कुछ कर सकता If है you have been sealed behind, अगर आप इसके पीछे बंद हो गए and the devil is sealed outside, और शैतान इस बाजू में बंद हुआ है Satan cannot come inside, शैतान अंदर नहीं आ सकता If he wants to come, अगर उसको अंदर आना है yes, he will have to come to the Calvary. तो उसको क्रूज के पास आना होगा Be washed by the blood of Jesus यीशु मसीह के खून के द्वारा उसको धुल जाना होगा And when he will enter inside, और फिर वो जब ये अंदर प्रवेश करेगा He will not be the devil, he will be your brother वो तो शैतान नहीं बचे होगा वो तो आपका भाई बहन भाई भाई कहला सकता है Satan cannot go inside. शैतान अंदर प्रवेश नहीं कर सकता But you went outside. लेकिन आप बाहर चले You are a believer. आप विश्वासी है You are chosen one. आप चुने हुए हैं But let me tell you, Satan cannot do anything to you. लेकिन मुझे बताने दीजिए शैतान आपको कुछ नहीं कर सकता Unless you go out. जब तक कि आप बाहर ना जाओ Grieve the Holy Spirit. जब आप उस पवित्र आत्मा को दुखी करते हैं, Holy Spirit is speaking to you again and again. जब ये पवित्र आत्मा बार बार आपसे बोलता है, But when you harden your heart, लेकिन जब ये आपने आपने जीवन को हृदय को कठिन कर दिया, No, I want to do something. और आप कहेंगे कि नहीं मुझे ऐसा ही कुछ करना है Satan doesn't come inside. शैतान अंदर नहीं आता Probably you go out. शायद आप ही बाहर गए हो I want to tell you.
और मैं आपसे कहना चाहता हूं Jesus loves you and me too. यीशु मसीह मुझसे और हमसे तुमसे प्रेम करता है. Are we sealed by the blood of Jesus Christ? There is a life in the blood. क्या हम यीशु मसीह के खून के द्वारा मोहरबंद हुए हैं? यीशु के खून के अंदर जीवन है. Then let that person of the church, the family. और उस परिवार को, उस व्यक्ति को, उस कलीसिया को जाने दीजिए. When the hundreds of animals they are waiting. जब ये हजारों प्राणी जानवर वहां पर रुके. Let the crocodiles wait over there. वहां पर मगरमच्छों को रुकने दीजिए. Where you are jumped inside. लेकिन जब आप उसके अंदर कूद जाते हैं. The blood of Jesus Christ has been around you. यीशु मसीह का खून आपके इर्द गिर्द आपके ऊपर लगा है. But these crocodiles will not be able to see you. लेकिन ये मगरमच्छ आपको देख नहीं सकेंगे. Because you are sealed inside. क्योंकि आप उसके अंदर मोर बंद हुए हैं. Protected by the blood of. और यीशु मसीह के खून के द्वारा आप बचाए गए. And you can pass through the river. आप उस नदी के अंदर से जा सकते हैं. And the crocodile will not be able to see. और मगरमच्छ आपको देख नहीं सकेगी. Amen. I want everyone. मैं चाहता हूँ कि हर एक. I want my family. मैं चाहता हूँ कि मेरा परिवार. I want my brother sister's family. और मैं चाहता हूँ कि मेरे भाई और बहनों के परिवार. I want each and every young and old and small one. मैं चाहता हूँ कि हर एक छोटा बड़ा सभी. You pray for your children family. अपने परिवार के लिए और अपने बच्चों के लिए प्रार्थना करें. Because it's too late. क्योंकि बहुत समय हो चुका है. Time is over. Time is over. और समय खत्म हुआ. Everyone is just crossing. और सभी लोग उसके अंदर से गुजर रहे हैं. You should not be left behind. आप पीछे रुक आप पीछे छूट ना जाए. And may God give you the grace and परमेश्वर may give me the grace and to me, to my family, to my brothers and sisters. और परमेश्वर आप सभी को आशीष करे और हमें सभी को अनुग्रह दे. Amen. Amen. The chosen one cannot be lost. जो चुने हुए कभी खो नहीं सकते. But he is waiting. लेकिन वो रुका है. There is something on our part. God has done everything. और परमेश्वर ने सब कुछ किया है लेकिन हमारे ऊपर कुछ अभी निर्भरित है. He gave us the grace. उसने अनुग्रह दिया. He sent the lamb. उसने उस मेमने को भेजा. He made a provision for our cleansing of the from the sins. और शुद्ध पापों से शुद्ध होने के लिए उसने एक प्रयोजन बनाया. He made a provision of the Holy Ghost baptism. और उसने पवित्र आत्मा पाने के लिए प्रोविजन किया. Yeah, there was no way. He built the bridge. और जो जहां पर भी रास्ता नहीं था उसने एक उसको उसके पर एक उसके उसके पर एक पुल बनाया. Everywhere they are building the bridges. और सभी जगह में लोग पुल बना रहे. Everywhere they are building the bridges. और हर एक जगह में वो ब्रिज बना रहे. Now they built a big bridge in Sydney, Australia. और सिडनी ऑस्ट्रेलिया के अंदर इतना बड़ा एक ब्रिज बनाया. But you know that another bridge. लेकिन वहां पर एक और एक ब्रिज है. From earth to glory. कि जो पृथ्वी पे से महिमा तक पहुंचा है. और उसने उसने वो ब्रिज को बनाया. And not only the bridge, और सिर्फ ब्रिज को नहीं. But that is a highway and the way is a highway. और वो ये ब्रिज ही नहीं लेकिन एक महामार्ग है और एक रास्ता है. Nobody can cross that bridge. और कोई भी उस ब्रिज को पार नहीं कर सकता. सिटी ब्रिज एनीबॉडी कैन जस्ट क्रॉस. और शहर के ब्रिज ब्रिजेस कोई भी सब पार any कर सकता है. Card, any sinner can कोई भी पियकर पापी उसके अंदर से जा सकता any है. Any liar can pass. और कोई भी झूठा उसके ऊपर से जा any सकता other है. Any adulterous can pass. कोई भी व्यभिचारी उसके ऊपर से जा सकता है. But this bridge. लेकिन ये ब्रिज जो है. The way of holiness. ये पवित्र जो महामार्ग है. Before stepping on that. उसके अंदर कदम रखने के पहले. Probably the messenger will stand. Are you been washed? और वो शायद वो वहां पर दूध खड़ा रहेगा पूछेगा कि क्या तू धोया गया. Sir, are you been washed? कि भाषा क्या तुम साफ हो गए धुल गए हैं. You will say that I will do it. और आप कहेंगे कि हाँ मैं करूंगा. He said you cannot step on this highway. और वो कहेगा कि तुम इस महामार्ग के ऊपर हाईवे के ऊपर कदम नहीं रख सकते. Isaiah 35. और एशिया 35. It's a way of holiness. और वो अनुग्रह का मार्ग है. It's a way of holiness. और ये पवित्रता का मार्ग है. Nobody can cross that. और उसको कोई भी पार नहीं कर सकता. Unless their sins have been washed. जब तक कि उनके पाप धुल नहीं गए. Unless they repented. जब तक उन्होंने पश्चाताप नहीं किया. If there is any little speck of sin. और कोई भी छोटा पाप का दाग हो. Little one. थोड़ा भी हो. It will not allow you to just walk. तो आपको वो उसके ऊपर से जाने के लिए आपको रोक देगा. If you will say that I am the end time message believer. आप अगर कहेंगे कि मैं अंतिम समय का विश्वासी हूँ. I have been washed. और मैं धुल गया. When you try to step. जब भी आप उसके ऊपर कदम रखने की कोशिश करो. That will say there is a one star, one spot over here. और वो कहेगा कि यहाँ पर एक छोटा दाग लगा है. There is a one spot. और एक यहाँ पर दाग लगा है. Sir. और महाशय. This is the way.
ये वो मार्ग है फॉर देम और उनके लिए those who are spotless. जो दाग और धब्बे रहित है Amen. We are at the end time. हम लोग अंतिम समय में आ पहुंचे हैं Since और this message is coming. क्यों और ये संदेश जब आ रहा है I am concerned about myself. मैं अपने बारे में मैं बहुत विचार कर रहा हूं सोच रहा हूं about my children. और मेरे बच्चों के बारे में मैं ख्याल रख रहा हूं about my grandchildren. और मेरे पोतों के बारे में नातियों के बारे में concerned about my families. और मेरे परिवारों के बारे में मैं ख्याल रखता हूं because I cannot help them. क्योंकि मैं उनकी मदद नहीं कर सकता Nobody can help them. और कोई भी उनकी मदद नहीं कर सकता But there is a someone लेकिन वहां पर एक कोई है who careth for me जो हमारे लिए वो ख्याल करता है तुम्हारे लिए भी ख्याल करता है Otherwise you will cry. Brother Branham says, और भाई ब्रायन कहते हैं when he landed in a region of loss, और जब वो खोए हुए के उस इलाके के तरफ पहुंच गया falling and falling and falling down. और वो गिरता गया in the hell he was falling. और वो उस अधोलोक के अंदर वो खाई के अंदर he was screaming for mama. और वो माँ के लिए वो पुकार रहा because every time in the time of trouble mama was helping. और क्योंकि हर एक समस्या के समय में माँ उसकी मदद कर रही थी he was screaming mama mama और वो चिल्ला रहा है mama mama I'm falling mama help me. और वो कहता है कि माता तू कहां पर मेरी मदद कर but mama won't be there. लेकिन वहां पर माँ नहीं He was screaming for daddy. और वो पिताजी के लिए पुकार रहा है. He, daddy was not there. लेकिन उसका पिताजी वहाँ पर नहीं था. Probably you can cry for anyone. आप शायद किसी के लिए भी चिल्लाओ. You may cry for your father and mother. आप शायद आपके माता पिता के लिए बुलाएंगे, पुकारेंगे. लेकिन वहां पर वो नहीं रहेंगे Your church believers will not be there. और कलीसिया के विश्वासी वहां पर नहीं Your रहेंगे pastor will not be there. वहां पर पास्टर नहीं होंगे Because that is you and you only. क्योंकि वो सिर्फ वहां पर आप ही और आप ही हो सकते हैं Nobody can help you. आपकी मदद कोई नहीं कर सकता But there is someone. लेकिन वहां पर कोई है He said, वो कहता है Cry unto me. वो कहता है मुझे पुकारो I will answer. और मैं उत्तर दूंगा Even before you cry. और आप पुकारने के पहले चिल्लाने के पहले He will be standing over here. वो वहां पर खड़ा होगा Because he says, क्योंकि वो कहता है I will not leave you. कि कहता है कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा Never. Never. नहीं छोड़ूंगा कभी भी नहीं So may God bless all of you. और प्रभु आप सभी को आशीष करे I hope that you try to understand the time in what time we are living. और मैं समझता हूँ कि आप इसको समझने की कोशिश करेंगे कि किस समय के अंदर हम लोग जी रहे हैं We are living in the end time. हम लोग अंतिम समय में जी रहे हैं The last age. ये आखिरी युग है The last message. और आखिरी संदेश The last messenger. और आखिरी संदेश वाक है And in no age. We have such kind of grace upon grace. और कोई भी युग के अंदर ऐसे अनुग्रह के ऊपर अनुग्रह नहीं आया है This is the only age. ये एक ही ऐसा युग है The church is receiving. जहां पर कलीसिया ऐसे प्राप्त कर रही है Grace is abounding. और जो अनुग्रह बहुतायत से आ रही है When the sins are just abounding. जब ये पाप बढ़ रहे हैं But let me tell you, grace is above that. और मैं कहता हूं कि अनुग्रह उससे भी ऊपर है Whatever it may be. और जो भी कुछ है बट द ग्रेस ऑफ गॉड कैन जस्ट गिव अस द ग्रेस एंड सेव अस और परमेश्वर की अनुग्रह हम तक पहुंच सकती है हमें बचा सकती Amen. है सो दिस इज द सेपरेटिंग टाइम और ये अलगाव का समय है इस डोंट क्लोज द बुक और कहता है कि उस पुस्तक को बंद नहीं करो बिकॉज दोज हु आर होली क्योंकि दे विल बी बिकमिंग होली And holy and holy and holy. क्योंकि जो पवित्र है वो पवित्र और पवित्र और पवित्र बनते रहेंगे. And those who are living in a sin, और जो पाप में जी रहे हैं, they will be worse and worse and worse and worse. और वो बुरे और बुरे और बुरे होते Because जाएंगे. This is the end time. क्योंकि अंतिम समय है. Harvest time. और ये कटनी का समय है. Separating time. और का अलग करने का समय so है. So when I say separation, और जब मैं अलगाव की बात करता हूँ. What we say, we have to be separated. और जब हम लोग कहते हैं कि अलग होना Abraham and Lot, they were separated. और लॉत और इब्राहिम वो अलग हो गए This separation is not that way. और ये जो अलगाव है ये वो नहीं है Okay, he's not fully believing the message aur wo purna riti se sandesh mein vishwas nahi karta he is a roman catholic aur wo roman catholic hai I'm a protestant aur main to protestant hu I'm a end time believer main end time ka sandesh vishwas karta hu I will just separate myself from a catholic aur main usse alag ho jaunga I will not talk to him aur main usse baat nahi karunga this is not a separation ye algav nahi hai isko nahi kehte hum log algav
We have to separate, not from each other. हमको एक दूसरे से अलग नहीं होना है. You understand? क्या आप समझ रहे? Then if you say that, then we'll have to leave this world. तो अगर ऐसा है, तो हमको इस दुनिया में से ही बाहर जाना होगा. Right? We have to separate our own life from the things of the world and from our own thinking and all this hatred and malice, guile and all this. हमको हमारा जीवन जो पुराने बातों से हमको उसको अलग करना है, सारे पाप और गंदगी और जो भी कड़वाहट है, सारे बातों से हमको अलग करना है. Not like a Lot's wife. और लूत के पत्नी के मानिंद नहीं. Oh, they are wrong people. और वो गलत लोग हैं. And then I will just separate myself. और मैं उनसे अलग हो जाऊंगी. And angel said that you have to come, sister. और दूत ने कहा कि सिस्टर आपको आना होगा. And sister is coming. और बहन आती है. And she thinks I am separated from Sodom Gomorrah. और कहेगी कि मैं सदम गमोरा से अभी तो अलग हो गई. But whole Sodom Gomorrah she was carrying. लेकिन पूरा सदम गमोरा अपने हृदय में ले चल रही थी. You may separate from each other. हम लोग एक दूसरे से अलग हो सकते हैं. That is not called the separation. उसको अलग होना नहीं कहते हैं. The separation between right and wrong. और अलगाव सच्चाई है, असलियत जो है और झूठ जो If है you understand, उसे, say amen. गलत और असलियत से. Somebody should just encourage me. और कोई आमन कहिए मुझे धाड़स दीजिए. Because while speaking I get discouraged sometimes. क्योंकि मैं बोलते बोलते थोड़ा निराश हो जाता हूं कभी. So can you say amen? क्या आमन कह सकते हैं? Because amen. I want to know that if I'm on a right track. और ताकि मैं जान लूं कि मैं सही मार्ग पर हूं. When you will say it is according to the word, then say amen. तो अगर ये कुछ बात परमेश्वर के वचन के अनुसार मैं कहता हूं तो आमन कहिए. If you agree with this one, say amen. अगर इसके साथ में आप सहमत है. So we have to be separated. हमको अलग होना है. From the sin and sinful life. पापों से और पाप के जीवन से. Not from the, our friends and relatives. और हमारे मित्र और परिवारों से नहीं, रिश्तेदारों से नहीं. No, sir. नहीं, ऐसा नहीं. Not है. From each other. एक दूसरे से नहीं. Who can separate them? और उसको कौन अलग कर सकता है? Let me tell you. हम बताने दीजिए. Even when Jesus Christ was on earth. यीशु मसीह भी जब इस धरती के पर था. You understand? How many followers he had? और कितने उसके चेले थे? How many followers? Thousands in number. हजारों थे. हजारों की तादाद थी. Amen. Amen. Has he ever said you are not a believer, you go? क्या कभी उसने कहा कि तू विश्वासी नहीं, तुम चले जाना? Has he ever said? क्या यीशु मसीह ने ऐसा कभी कहा है? No. नहीं. But he said, unless you eat my blood and flesh. लेकिन उसने ये बात जरूर कहा कि जब तक तुम मेरे मांस और लहू को नहीं पीते. Because there were so many people are following. क्योंकि बहुत सारे लोग उसके पीछे हो ले हैं. Like in the first pool and second pool. और जैसे पहले खिंचाव के अंदर दूसरे खिंचाव के अंदर. There will be a big crowd. और बहुत बड़ा झुंड होगा. And what they do? और वो क्या करते हैं? When the crowd is there, there will be every time the mixed crowd. और वहां पर वैसी मिली जुली झुंड होगी. Mixed believers. और मिक्स विश्वासी. And they come to the church. और वो कलीसिया में आते हैं. Sing the song sometimes. गीत गाते हैं. And big crowd. और बहुत ऐसे झुंड बड़ी होती है. So people they were coming for a healing. और लोग could get healed. चंगाई के लिए आते थे और चंगे हो जाते थे. Some of them they wanted a blessing for their children. They were blessed. और कुछ लोग अपने बच्चों के लिए आशीष चाहते थे और वो आशीष पा लेते थे. But what about the life eternal? लेकिन अनंत काल के जीवन के बारे में क्या? Because you may get healed and go to hell. क्योंकि आप चंगाई पा सकते हैं और फिर भी नर्क में जा सकते हैं. Amen. Amen. You may get healed by Jesus. और यीशु मसीह के द्वारा आप चंगाई पा सकते हैं. I may get healed of my back. और मेरे कमर के दर्द के का मुझे उससे चंगाई मिल सकती है. A good hip I can go to hell. और अच्छे कमर के साथ में मैं नर्क में जा सकता हूं. The healing is okay. और चंगाई तो ठीक बात है. Is okay. और आशीष भी ठीक बात है. But our soul has to be saved. लेकिन हमारा प्राण जो है वो बचाए जाना चाहिए. We must accept the Lord as our personal savior. हमको यीशु मसीह को हमारा व्यक्तिगत वो उद्धारक बोल के हमको उसको स्वीकार so करना है. Jesus, give me this one, he gives. Okay, take it. जब यीशु मसीह को हम कुछ मांगते हैं, वो कहता है ले लो. Jesus, give me this one, he takes. यीशु मसीह मुझे ये देना, वो कहता है ले ले. But now time comes. लेकिन समय अभी आया है. Jesus said, now take me.
और यीशु मसीह कहता है अभी मुझे ले ले. But they said, oh, we don't want you. और वो कहते कि नहीं नहीं मुझे तुम नहीं चाहिए. Give me this one, give me this one. मुझे ये देना ये देना. I will come to the church. जो कलीसिया में मैं आऊंगा. I will come to this one for this one that one. और मैं इस काम के लिए उस काम के लिए आऊंगा. You give me this one, you give me this one. और ये मुझे बात देना वो बात देना. And he gives. और वो देता भी है. But when he finally says, take me. लेकिन जब ये आखिर में वो कहता है कि मुझे ले लेना और वो कहते हैं कि ये नहीं मुझे नहीं चाहिए. So Jesus Christ, और यीशु मसीह this mixed crowd, यीशु मसीह ने इस मिले जुले झुंड को देखा. Every time there will be three kinds of believers. और हर एक वक्त ऐसे झुंड के अंदर तीन प्रकार के विश्वासी होंगे. Every time, हर एक वक्त Even this fellowship. और इस कलीसिया के अंदर भी. I don't know who is that one. मैं नहीं जानता कि वो कौन है. Probably who is preaching. शायद वो होगा जो प्रचार कर रहा है. शायद वो ऐसे बनाया हुआ विश्वासी होगा. But it is my cry up from my heart. लेकिन ये मेरे हृदय के गहराई से पुकार है. There is anything, cut that one and प्रभु अगर मुझ में कुछ है उसको काट देना. Make me whole. मुझे पूर्ण बना. Free my life. मेरे जीवन को काट छाट करना. That my life should be fruitful. ताकि मेरा जीवन फल रूपित हो जाए. Let your fruits may just come. और मुझ में से तेरे फलों को ले आना. Let your attributes must be seen. और तेरे जो गुण है मुझ में से दिखाई दे. And then I hope. और मैं विश्वास करता हूँ. That I am not in that group. और कि मैं उस झुंड के अंदर नहीं है. Believer are the make, unbelievers. और उस अविश्वासी के झुंड में नहीं है. I hope that I am a believer. और मैं आशा करता हूं कि मैं विश्वासियों के झुंड में हूं. But how you will know that who is the believer? लेकिन आप कैसे जान सकते हैं कि विश्वासी कौन है? In the seven churches, और सात कलीसिया के युग के अंदर so many churches, nobody knew who is the believer. और कोई भी नहीं जानता था कि विश्वासी कौन है. And nobody can separate. और कोई भी उसको अलग नहीं कर सकता. Sometimes, और कभी के बार Jesus यीशु मसीह had so many members. उसके पास में इतने सारे members थे सदस्य थे. Were they all believers? क्या सभी विश्वासी थे? From sister. बहनों के बाजू में. Were they all believers? क्या सभी विश्वासी थे? You sister. Were they all believers? क्या सभी विश्वासी थे? No. नहीं. Brothers. भाइयों. Thousands and thousands of them, they went back. और हजारों हजारों पीछे हट गए. आर दे बिलीवर्स? क्या वो विश्वासी थे? हाउ मेनी वेयर रिमेनिंग? और कितने बचे? आई ओनली 10, 12. और सिर्फ 12 बच गए. जीसस वॉज लुकिंग. और यीशु मसीह देख रहा है. जीसस वॉज नॉट शॉक. और यीशु मसीह ऐसे बिल्कुल ऐसे अचंभित नहीं हुआ. He was not shocked. और वो अचंभित नहीं हुआ. Probably Peter, James, John, they were shocked. और शायद पत्रस यूहन्ना याकूब से बहुत अचंभे में पड़ गए. So many members. हमारे पास में तो इतने सारे सदस्य थे. But they, all of them, most of them, they walked out. और ज्यादा से ज्यादा निकल गए चले गए. How it happened? कैसे ये हुआ? स्क्रिप्चर से. और शास्त्र कहता है. To begin with, they were not one of us. शुरुआत से ही वो हमारे में से नहीं थे. That is the reason they gone. और जहां पर वो जाना था वो चले गए. From the beginning they were not one of us. और शुरुआत ही से वो हमारे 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 साथ में भागी नहीं थे. They were with them. वो उनके साथ तो थे. You and me, we can be with Jesus Christ. तुम और मैं यीशु के साथ हो सकते हैं. Still, लेकिन फिर भी शास्त्र वचन कहता है. Why they left? क्यों चले गए? Because they were not one of us. क्योंकि आराम से वो हमारे साथ में भागी नहीं है. And how many of them they left now? और कितने लोग अभी बच गए? My 12. 12 बचे हैं. We are so happy. We are believers. इतने खुश है. The unbelievers they are gone. और सारे अविश्वासी चले गए. All unbelievers they are gone. और सारे अविश्वासी निकल गए. But you know. लेकिन आप जानते हैं. The word Jesus. जो यीशु ये शब्द जो है. Word knows everything. ये यीशु जो वचन है ये सारे बात को जानता everything. है. Word knows everything. और वचन सारे बात को पहचानता Because है जानता word है. Is a discerner. क्योंकि वचन गहराई के बातों को That जानता goes है. Beyond the body. और उस शरीर के पार जाता है. And bones and marrows. और हड्डी और उस गुदे के पीछे. It goes right into the soul. और उस प्राण के अंदर प्रवेश करता है. And looks into that one. और उसके अंदर देखता है. And looks. और देखता है. But लेकिन among the 12. बाराओं के अंदर भी
What a brotherly love was there. और कैसा उनका भाईचारा था. Why after the meeting they were hugging each other. और सभा के बाद में एक दूसरे के गले लग रहे हैं. We had a wonderful meeting. और भाई बहुत अच्छी सभा थी. Oh, 5,000 people. और 5,000 लोगों को. How we distributed what a wonderful. और कैसे कैसे हमने उसको बांटा. बहुत सुंदर. Hallelujah. Hallelujah भाइयों. 12 of them. 12 लोग बचे. Brother. भाइयों. What a wonderful revival we और have. कैसी ऐसी बेदारी यहाँ पर आई. What a Sunday service और we have. कैसी संडे की सभा हमारी है. It was a tremendous joy. और बहुत आनंद था. All of them, they are the preachers. सभी लोग वहाँ पर प्रचारक थे. All of 12 of them, they are preachers. सारे 12 जो वहाँ पर प्रचारक थे. And they were the brothers. और वो भाई भी थे. Say amen. Amen. They were the brothers. और वो भाई भी थे. And they were sitting together. और वो साथ में बैठते थे. They were eating together. और साथ में खाना खाते थे. They were ministering together. और सेवकाई भी साथ साथ करते थे. They were from the one church. और एक ही कलीसिया के सदस्य थे. And they had a wonderful fellowship. और उनकी बहुत अच्छी संगति थी. They were friends. और मित्र भी थे. They were brothers. भाई थे. They were ministers. और सेवकगण थे. But Jesus says. लेकिन यीशु मसीह कहता है. One of them. और एक उनमें से. Is devil. वो शैतान है. You understand? क्या आप समझ रहे? Since how long? कितने समय से? He is the devil. यीशु मसीह जानता था कि वो शैतान है. कब से जानता था? When he sold out that time? कभी जब ही उसने वो यीशु को बेच दिया था. In the garden of Eden. उस गार्डन में. When he came. और जब वो आया तभी to catch Jesus Christ, यीशु मसीह को पकड़ने के लिए. That time Jesus understood that he is a devil. कि यीशु मसीह तब समझा कि वो शैतान है. From the beginning. लेकिन आदि से शुरुआत से ही. From the beginning. और शुरुआत से ही. He knew. वो जानता था. That among this flock. कि इस झुंड के अंदर. Among this 12 और इस 12 के बीच में. They are brothers. ये भाई है. They love each other. एक दूसरे से प्रेम करते हैं. They are ministering together. वो साथ में सेवकाई करते हैं. Hallelujah. और हालेलुया कहते हैं. गीत गाते हैं. They sit together. और वो साथ में बैठते हैं. They walk together. और साथ साथ चलते हैं. And everybody they say Jesus we love you. और ये सभी कहते हैं कि यीशु मसीह तुझसे हम प्रेम करते हैं. Jesus. और यीशु मसीह. We love you. हम तुझसे प्रेम करते हैं. Jesus. और यीशु मसीह. I left my fishing. और मैंने मेरे मछली पकड़ने के धंधे को छोड़ दिया. Job. और मैं चुंगी चमार करने का उस काम को मैंने छोड़ दिया. I left my job and family and my old church. और मेरे कामकाज को छोड़ा. मेरे परिवार को छोड़ा. पूरे कलीसिया को छोड़ दिया. That can be done. वो तो कर सकते हैं. If you know. अगर आप जानते हो. Are you with me? क्या आप मेरे साथ है? Are you listening everybody? सभी लोग सुन रहे? Amen. If I will know, अगर मैं जान लू, that this brother, कि ये भाई, he hates me, कि वो मुझसे द्वेष करता है, it's very much bad person. और वो बहुत बुरा व्यक्ति है. He is against me. और मेरे खिलाफ है. And he is going to deceive me. और वो मुझे फंसाने वाला है. What I will do? मैं क्या करूंगा? I want to ask you. I know that what I will do. और मैं तो जानता हूं कि मैं क्या करूंगा. Probably. शायद. If there is no spirit of Jesus Christ, कि अगर मुझ में यीशु की आत्मा नहीं है तो I can kick him. मैं उसको लात मार सकता हूं. I can kick him. और मैं उसको लात मार सकता हूं. I can show him the door. और उसको द्वार दिखा सकता हूं. Where to go? और कहां जहां पर जाना. Not to come again. और फिर यहां पर नहीं आना. What about you? I'm telling you. और मैं अपनी बात कर रहा हूं. If I will not have the spirit of Jesus, कि अगर मुझ में यीशु की अगर आत्मा नहीं होती या नहीं है तो. Then I can do this thing. तो मैं ऐसे कार्य को कर सकता हूं. What about you? What लेकिन you will do? आपके बारे में क्या. आप क्या करोगे. What you will do? Brothers, sister, what भाई और बहनों आप क्या करोगे. If somebody is not in favor, कि आप कोई आपके खिलाफ. If they don't agree with you, आपके साथ में सहमत नहीं है. If they are contrary to you, आपके खिलाफ है.
they speak something against you, आपके खिलाफ कुछ कहते हैं, to be frank, what you will do? तो आप क्या करेंगे ईमानदारी से? What I told you. और जो मैंने कहा वो ही करेंगे. Amen. Right. Is it true? क्या ये बात सच है? But I wonder. लेकिन मैं बहुत अचंबा करता हूं. Jesus knew him from the beginning. यीशु मसीह उसको आदि से ही जानता था. He was so close to Jesus. और यीशु मसीह के इतने नजदीक करीब था. Even Jesus did not give that treasurer work to Peter. और यीशु मसीह ने उस पैसे का कारोबार पत्रस को भी नहीं दिया. Amen. Right. He has not given that job to John or James. और योन्ना या याकूब को भी वो काम नहीं दिया. But he said, no, no, no. और उसने कहा कि नहीं नहीं. My friend will do this thing. और वो कहता है कि मेरा मित्र इस कार्य को करेगा. Was he the friend? क्या वो उस जो यीशु का मित्र था? Amen. Right. Yes, sir. हाँ भाइयों. He was a friend of Jesus. और वो यीशु का मित्र था. Jesus was a friend. और यीशु मसीह उसके लिए एक मित्र था. This Judas was a friend. और ये यहूदा यीशु के लिए मित्र था. Friend of Jesus. यीशु का मित्र था. And Jesus was a friend. और यीशु भी उसका मित्र था. You know that the love of the friend. और प्रेम जो मित्र का प्रेम जो होता है. It's a great. और ये बहुत बड़ा होता है. Strong. और बहुत मजबूत होता है. So Judas was a friend. और यहूदा मित्र था. Not a member or deacon. और member या deacon नहीं लेकिन उसका मित्र था. Jesus was his friend. और यीशु मसीह भी उसका मित्र था और वो भी उसका मित्र था. Amen. Amen. What we will do? हम लोग क्या करेंगे? I want to just. I'm sorry, brother can help me because I wrote, I just speak and speak and sometimes I forget the things. और कभी कभी मैं बोलते जाता हूँ भूल जाता हूँ मैं क्या कहना है मुझे. Somewhere I. Can you just give me three kinds of believer? Or three kinds of believer, ye sandesh. And a paragraph. Or paragraph. 44 first. Or 44 padhenge pehle. Then 194 and 196. Aur uske baad mein 194 or 196. First 44. First the 44. Three kinds of believers. Three. I hope that you are understanding. Amen. You understand what I mean? जो मैं कह रहा हूँ क्या आप समझ रहे हैं उस बात को? Because the time is over. क्योंकि समय पूर्ण हो गया है. We are living in a such a time. हम लोग ऐसे युग के अंदर जी रहे हैं. Even each and every step of our life, we have to check where we are standing. कि हमारे जीवन के हर एक कदम को हमको देखना है कि हम लोग कहाँ पर कदम रख रहे हैं. Three kinds of believers, 1963. और three kinds of believer 1963 के अंदर. 11th month and 24th. और 24 नवंबर को प्रचार आ गया. 44 पैराग्राफ. 44 पैराग्राफ के अंदर. थ्री काइंड्स ऑफ. ओके. नाउ यू सी द फर्स्ट इज अ बिलीवर मेक बिलीवर एंड देन द अनबिलीवर्स. सो दे कैनॉट बी डिवाइडेड बाय एनी मैन. आई कैनॉट डिवाइड दैट she is not a believer, my wife is a believer, my this sister is not a believer, my daughter is a believer. No, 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 no. और ये जो और this my brother is a believer, he is not a believer. और तीन प्रकार के विश्वासी है. जो विश्वासी उसके अंदर मैं अलग करके नहीं कह सकता कि ये विश्वासी ये नहीं है वो है वो नहीं है. All these three kinds of believer will be together. और ये तीन प्रकार के विश्वासी साथ साथ रहेंगे. So can I say? क्या मैं कह सकता हूं? Now, see, I'm a believer. और मैं क्या मैं उनसे कह सकता हूं कि मैं विश्वासी हूं? You are not doing this thing. तुम ये बात ठीक नहीं कर रहे हो. You are just putting a lipstick. और तुम लिपस्टिक लगा रहे हो. You are not putting long dress. और तुम लंबे पहरावे नहीं पहनते. You are not doing this one, that और one. वो ऐसी बात नहीं करते वैसे नहीं see, करते. How I'm just wearing all this. देखो मैं कैसा मेरा पहरावा है. So that is the reason I'm not going to just be with you now. और मैं आपके साथ में एक नहीं रहूंगी. That you yourself are trying to separate.
आप कोशिश कर रहे हैं अपने अपने ताकत से अपने विचारों से अलग करने के लिए. But what prophet says? लेकिन नबी क्या करता क्या कहता है? Where the people gather, we find this group. और जहां पर भी लोग एकत्र होते होते हैं. And always have found them. हम एक तीन प्रकार के लोगों को वहां पर देखते हैं. We probably always will have them until the coming of the Lord. और शायद प्रभु के आने तक ऐसे तीन प्रकार के लोग इस झुंड के अंदर रहेंगे. Only when the Lord will come. जब सिर्फ यीशु मसीह जब आता है प्रभु Both आता of them, they will be sitting together. वो साथ में बैठे रहेंगे. Two of them, they will be sleeping on a bed. और दो एक खटिया के ऊपर सोए Two of them, they will be plowing. और दो हल चलाते होंगे. Two of them, they will be grinding. और दो उस चक्की को पीसते होंगे. They are together. वो साथ साथ ही है. But one will be taken. लेकिन एक लिया जाएगा. Other will be left. एक छोड़ा जाएगा. Other will be taken. एक उठाया जाएगा. The next to you will be left. और दूसरा जो उसके बगल में है वो छूट जाएगा. You. Cannot do that one. आप उसको अलग नहीं कर सकते. You cannot say you are not a believer. आप नहीं कह सकते कि तुम विश्वासी नहीं है. I am a believer. मैं तो विश्वासी हूँ. That is the self righteousness. वो ये स्वयं की धार्मिकता होती है. That is the self righteousness. और ये स्वयं की धार्मिकता दिखाई देती है. Self righteousness is the sin. और जो स्वयं की धार्मिकता ये पाप है. If I will say I am a holy man. और आप अगर मैं कहूं कि मैं बहुत धर्मी व्यक्ति हूं. Whole church is dirty. और पूरा कलीसिया गंदा है. Lord, I pray that you will give them the heart to love each other. और प्रभु मैं चाहता हूं कि तू उनको ऐसा मन दे ताकि एक दूसरे से प्रेम करें. Like how I love. जैसे मैं इनसे प्रेम करता हूं. This is the self righteousness. ये स्वयं की धार्मिकता है. It is a sin. ये पाप है. God doesn't want you to sin. परमेश्वर नहीं चाहता कि आप पाप करें. इफ somebody's, यू सी somebody's sinning, अगर आप देखते हैं कि कोई पाप कर रहा है you must weep for that. हम उसके लिए if रोना चाहिए. making a mistake, अगर कोई गलती करता है go down and just kneel down and pray and pray and pray. और झुकना घुटने के पर आकर उसके लिए दुआ करते रहना. if you don't like that or she doesn't like you, अगर वो तुमको पसंद नहीं करती या तुम उससे पसंद नहीं करते kneel down and pray until that love comes in your heart. और घुटने के पर हो जाइए जब तक कि वो प्रेम तुम्हारे मन के अंदर नहीं आता. you don't divide it. आप उसको अलग करने की कोशिश ना करो. The devil is trying to divide. Oh, this are the believer, this is not a believer. शैतान I'm a believer, अलग करने की कोशिश करता है कि ये विश्वासी ये नहीं है मैं विश्वासी वो नहीं है. Devil is so cunning. शैतान इतना धूर्त है. He will try to tell you are a holy. और वो आपको बताने की कोशिश करेगा कि आप बहुत धर्मी हैं. Devil will try to tell you you pray for the church. Don't pray for yourself. शैतान आपको कहेगा कि कलीसिया के लिए दुआ करना लेकिन स्वयं के लिए नहीं करो. Yes sir. हाँ भाइयों. Yes. True. हाँ. We will never divide the group. हम लोग ग्रुप को अलग नहीं कर सकते ना करेंगे. Because of that the families have been broken. इसी कारण बहुत सारे परिवार टूट गए हैं. ब्रदर ब्रदर साहब बिन डिवाइड. भाई और भाई अलग हो गए. सिस्टर साहब बिन डिवाइड. बहने बहने अलग हो गई है. चिल्ड्रन फादर फैमिली बिन और माता पिता एक दूसरे से अलग हो गए हैं. सो वी कैन सी हियर व्हाट हैपेंड देन लेटर ऑन. और आगे देखते हैं हम लोग क्या हुआ. 194. हियर इट इज. Okay, now the make believers और जो नामदारी विश्वासी है hang around and act just like a pious as he can. और जो नामदारी विश्वासी यहाँ आजू बाजू में घूमता है और ऐसे बर्ताव करता है कि वो बहुत धर्मी है. But down in his heart, लेकिन उसके हृदय के he is trying to find out what you how you do it. और वो ऐसे वो अपने हृदय के अंदर ये सोचता है कि आप इस बातों को कैसे कर सकते हैं. If the country isn't full of that part of hypocrites. और ये देश सारे वो ढोंगियों से भरा हुआ है. Most of the people. और ज्यादातर लोग they think that I am a holy, I am a bride, I am a bride, I am a bride. वो सोचते हैं कि मैं धर्मी है मैं दुल्हन है मैं दुल्हन हूं. He is a sinner, she is a sinner. वो पापी है वो पापी है. I am standing for the truth. और मैं सच्चाई के लिए खड़े हो वो खड़ी नहीं है. Who knows that devil is deceiving you? क्या जाने आप कि शैतान आपको फंसा रहा है. You yourself don't divide that. आपके कोशिश से अलग नहीं करना. You don't say that you are not a believer. आप नहीं कहना कि तुम विश्वासी नहीं है.
You understand what I mean? आप मैं जो कह रहा हूँ क्या आप समझ पा रहे हैं? Generally it happens in the और बहुत सारे कलीसिया में और बहुत सारे बार कलीसिया में होता भी है. Sometimes when we pray a little bit more. और जब भी हम लोग थोड़ा ज्यादा दुआ कर लेते हैं. You know that when you pray more. और जब भी थोड़ा ज्यादा दुआ करते हैं. The devil will be there to tell you. और शैतान आपको कहने के लिए वहाँ तैयार होगा. That now you become very holy. कि अभी तुम बहुत धर्मी हो गए हैं. Now you become a real believer. और अभी तुम सच्च विश्वासी बन गए. You understand? आप समझने की कोशिश करना. Don't get in the trap of the devil. और शैतान के उस जाल के अंदर फंस ना जाना. Every time we must have a burden for each other. लेकिन हर एक वक्त हमारे अंदर एक बोझ होना चाहिए एक दूसरे के लिए. So here we can see when such kind of things will be there, hypocrisy. और ऐसे ढोंगी रहेंगे. That is Judas. और कहता है कि वो यहूदा है. Can somebody say amen? क्या कोई आमेन कहेगा? Amen. Hypocrites. और जो ढोंगी. Was he not in the church? क्या वो उसका कलीसिया के अंदर नहीं था? Was he not a preacher? क्या वो प्रचारक नहीं था? Amen. I want to hear your response. और मैं आपके उस response को सुनना चाहता हूँ. Was he not doing the service of Lord? क्या परमेश्वर की सेवकाई नहीं कर रहा था? Was he not a friend? क्या वो मित्र नहीं था? Was not Jesus his friend? क्या यीशु मसीह उसका मित्र नहीं था? Was he not sitting with him? क्या उसके साथ में बैठता नहीं था? खाता traveling, सोना सफर करना. They were going hand in hand. और हाथ में हाथ डाल के वो चलते थे. But can you see? लेकिन क्या आप देख सकते हैं? So close and so distant. इतना नजदीक लेकिन इतना फंसाने वाला भरमाने वाला. Hypocrites. और ढोंगी. That's a Judas. और वो यहूदा होता That's है. That's exactly. और वो सही बात है. Hangs around. वो यहां वहां आजू बाजू में ही होता becomes है. Becomes part of the group. और वो उस झुंड का एक भाग बन जाता He है. He was a treasurer. वो उस ग्रुप का खजांची था. Who can tell? कौन उसके अंदर बता सकता है? होल्डिंग अ बिग पॉस और उस कलीसिया के अंदर बड़ा स्थान रखता है. वी विल से ही इज अ वेरी गुड ब्रदर. और हम कहेंगे कि वो तो इतना अच्छा भाई है. ही इज अ मिनिस्टर टू. वो तो सेवक भी है. And he is doing lots of work for the church. He gets the money. He gives the money to the sister, brothers. और कलीसिया में बहुत काम काज करता है. बहनों भाइयों को जो भी मदद करना है पैसे का सब काम का जो पूर्ण करता है. What's he doing? क्या वो कर रहा था? हाँ. Some of them they are very quiet. और कुछ लोग बहुत ही खामोश है. Do you agree what it means? क्या आप इसमें इसके साथ सहमत है जो आप हम लोग यहाँ पर बोल रहे हैं पढ़ रहे हैं? Was Jesus the part of the group? क्या यीशु मसीह उस झुंड का भाग था? But down in his heart. लेकिन उसके दिल के अंदर. Next paragraph. What was he? और दूसरा वो क्या he था? He was hypocrite. और वो ढोंगी था. Then how? 196. He stands around 196. Hey. 196. Okay, he saw that. So how hard it was? और कितना कठिन है ये विश्वास करने के लिए? For whom it was hard? और किसके लिए कठिन था? For whom it was hard? किसके लिए कठिन था? Not for Judas. यहूदा के लिए नहीं. It was very hard for Jesus. लेकिन यीशु के लिए बहुत कठिन था. It was not hard for Judas. और यहूदा के लिए कठिन नहीं था. It was not hard for the disciples. लेकिन उसके चेलों के लिए भी कठिन नहीं था. It was not hard for them. लेकिन उनके लिए बिल्कुल कठिन नहीं था. It was very hard. लेकिन बहुत कठिन था. फॉर जीसस. यीशु के लिए. फॉर होम इट वॉज हार्ड. और किसके लिए कठिन था? फॉर जीसस. यीशु के लिए. हाउ हार्ड इट वॉज. और कहता है कितना कठिन था उसके लिए. Stop a minute. और कहता है एक मिनट के लिए. Think deep. और गहराई से सोचो. How hard it must have been on not on Peter but on him. और कितना कठिन था वो पत्रस के लिए नहीं लेकिन
उसके लिए जो यीशु है not उसके लिए पीटर जेम्स जॉन और पत्रस योना याकूब के लिए कठिन नहीं not था for any believer. और कोई विश्वासी के लिए भी कठिन नहीं But it was very hard for Jesus. लेकिन यीशु के लिए बहुत कठिन था That his heart was crying. और उसका दिल रो रहा था it was very hard. और वो बहुत कठिन था And he, Jesus, और यीशु because walking right there, और उसके साथ साथ चल रहा है And a man called him brother. और वो मनुष्य उसको भाई कहता है Man calling him brother. और वो व्यक्ति उसको भाई भी कहता है Don't we call brother sister? और क्या हम एक दूसरे को भाई बहन नहीं कहते हैं Don't we call sister? और हम क्या हम कहते नहीं कि सिस्टर बहन Brother. भाई And after the meeting we embrace. और हम गले लगाते हैं मीटिंग के बाद Sometimes they take home. और कभी कभी हमें उनके घर भी ले जाते हैं Sometimes they give some gift. और कभी कुछ गिफ्ट भी देते हैं Sometimes in a problem they can help. और कभी समस्या के अंदर आकर आपकी मदद भी कर सकते हैं But can you see? लेकिन आप देख सकते हैं How hard it was must been. कितना कठिन होगा उसके लिए Not on the members. और मेंबर के लिए नहीं लेकिन Hard thing for Jesus. लेकिन यीशु के लिए कठिन था Calling him brother. और जिसको वो भाई कहता था Who was calling? और कौन उसको भाई कहता था Who was calling Jesus brother? और कौन यीशु को भाई कहता था Judas. और यहूदा Don't we call brothers? और कोई क्या हम एक दूसरे को भाई नहीं कहते हैं Don't we call sisters? क्या हम बहनें नहीं कहते हैं Yes. हाँ But it was very hard for a man calling him brother. और उस मनुष्य के लिए बहुत कठिन था कि वो भाई and वो उसको भाई कहता है. And known all the time that that was a deceiver that was going to try to upset him and sell him for 30 pieces of silver. और ये बात भी जानकर कि वो उसको वो फंसाने वाला है और उसको वो 30 चांदी के सिक्के के लिए वो बेच भी देगा What Jesus said? और यीशु ने क्या कहा Matthew chapter 26. मत्ती 26 के अंदर quickly. और 47 से 50 तक जल्दी से पढ़ेंगे वह कह ही रहा था कि देखो यहूदा जो 12 में से एक था ब्रदर और भाइयों के बीच में देखिए वन ऑफ द ब्रदर और एक उनमें का भाई टुडे वी विल टेक वन ऑफ द सिस्टर आज हम लोग एक बहन को लेंगे वन ऑफ द ब्रदर और एक बहन को लेंगे या भाई को लेंगे और कोई भी हो सकता है अगेन वह कह रहा था कि देखो The 12 और उन बारहों के में से एक हाँ और उसके साथ महायाजकों और लोगों के पुरनियों की ओर से बड़ी भीड़ तलवारें और लाठी लिए हुए आए Why can you see the person Judas is coming? और यहूदा वो व्यक्ति आ रहा है From Sanhedrin और सनांद्रिन से From Jerusalem और यरूशलेम से With the man, with the sword, और लोगों को लेकर वो तलवार फाड़े और बर्च को लेके when they are coming, जब ये वो आ रहे हैं if I would have been there, अगर मैं वहां पर होता I would say, you devil, और मैं कहता कि ये शैतान deceiver, झूठा you liar, फंसाने वाला झूठा but what उसके पकड़ने वाले ने उन्हें पता दिया था कि जिसको मैं चूम लूं वही है उसे पकड़ लेना और तुरंत यीशु के पास आकर कहा हे रब्बी नमस्कार और उसको बहुत चूमा व्हाट ही डिड और उसने क्या किया इंग्लिश व्हाट ही डिड और उसने क्या किया समबडी शुड रीड कोई जल्दी से पढ़े मत्ती 26, 26, 47 to 50. कोई भी पढ़ सकते हैं भाई टाइम गया देखो लाउडली ग्रेट मल्टीट्यूड विथ स्वॉर्ड्स एंड स्टाफ विथ द स्वॉर्ड्स एंड स्टिक्स एंड स्टाफ
from the chief priests and elders of the people. Now he that betrayed him gave them a sign, saying, Whomsoever I shall kiss, because this is not the first time. In every meeting he was kissing. Every meeting he was hugging. And kissing. He said, you see, watch. और वो कहता है कि आप ध्यान देना. All of them they are with a beard. जब भी वो सब दाढ़ी है उनकी. All of them they are with the robes. और वो सारे चोगे पहने हुए. You don't make a mistake. आप गलती नहीं करना. But I will go home. I will kiss. लेकिन जिसको मैं चूमूंगा. As it is, the kiss was the same. और जय वो उसका चूमना तो वैसी था. When he was kissing. लेकिन जब भी उसको चूम रहा था. When I will kiss him, then what? और जब भी मैं उसको चूमूंगा. And whomsoever I shall kiss, that same is he, hold him fast. And forthwith he came to Jesus and said, Hail Master, and kissed him. Hail Master! और उसने आकर कहा कि हे रब्बी, नमस्कार. And Jesus said unto him, Friend, wherefore art thou come? Take what he said. और उसने क्या कहा? Jesus Christ was not a hypocrite. और यीशु मसीह ढोंगी नहीं था. Right. Jesus Christ was not a hypocrite. और यीशु मसीह ढोंगी नहीं था. He said, friend. और उसने जब भी मित्र कहा है. He said it from the heart. उसने अपने दिल से कहा है. Amen. Right. But can you see what happened? लेकिन हम देखते हैं कि क्या हुआ. Where is that one? 196. So he was going to betray him and he called. Even he said, friend, called Judas his friend. और उसने उसे मित्र कहा और यहूदा को अपना मित्र कहा. I've been with you all the time. और क्या इतने सारे समय से मैं तुम्हारे साथ नहीं. Knowing in his heart. और उसको वो जो अपने हृदय में जानता था. लेकिन वो उसको कह नहीं सकता था. In every meeting. और हर एक सभा के अंदर. Jesus never said that. Don't give him any part. और यीशु ने कभी भी नहीं कहा कि उसको कोई भाग नहीं देना. Yes, come, excommunicate. उसको हमसे काट के दूर कर देना. Even I don't want to talk to them. मैं उसके साथ बात भी नहीं करना चाहता हूँ. No. नहीं नहीं ऐसा नहीं. But can you see? लेकिन क्या हम देख सकते हैं? What must been happening in the heart of Jesus? कि यीशु मसीह के हृदय के अंदर क्या होता होगा? This is my friend. कि ये मेरा मित्र है. My brother. मेरा भाई है. Very close. मेरे बहुत करीब है. Helping me. मेरी मदद करता है. But the devil. लेकिन शैतान जो है. From the beginning. और आदि से. You cannot make the devil a saint. आप शैतान को संत नहीं बना सकते. You cannot make a goat as a sheep. आप बकरी को भेड़ नहीं बना सकते. And you cannot make a sheep as a goat. और भेड़ को बकरी नहीं बना सकते. Sheep will be sheep and goat will be goat and wolf will be wolf. बकरी बने रहेगी और जो wolf है ये wolf बना रहेगा. But can you see what happened? और लेकिन हम देखते क्या हुआ? There came a time for the separation. और वहां पर अलग होने का अलगाव का समय आ गया. They were together. वो साथ साथ ही थे. Together. साथ में थे. But the time came for the separation. लेकिन जब ही अलगाव करने का अलग करने का समय आ गया. Only Jesus knew. सिर्फ यीशु जानता था. Who is the believer and who is the कि devil? कौन विश्वासी है और कौन शैतान है. And this morning. आज सुबह में. He is the same yesterday, today and forever. वही कल जो था वो आज है और इगान को. Only he can tell. वही सिर्फ बता सकता है. If somebody will cross brother Shinde. और कोई अगर भाई शिंदे के ऐसे खिलाफ हो जाएगा. I will say that she is a devil. और मैं कहूंगा कि वो शैतान है. वो शैतान है. It's wrong. ये गलत होगा. Jesus even knowing that. और यीशु मसीह जानकर भी. Even knowing that. और उस जानकर भी. He loved him. उसने उससे प्रेम किया. Amen. So if you know that your sister, your brother, they are not a believer. अगर आप जानते हैं कि आपके भाई, बहन, वो विश्वासी नहीं है.
Will you say, I love my brother, I love my sister? क्या आप कह सकते कि मैं मेरे भाई से प्रेम करता हूँ, मेरे बहन से प्रेम करता हूँ? Amen. Thank you for a few hands. और कुछ हाथों के लिए मैं धन्यवाद कहता हूँ. God bless you. और परमेश्वर आपको आशीष करे. Those who cannot do. और जो आप कर नहीं सकते. Pray, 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 pray. आप दुआ करना, दुआ करना. That is agape love. और वहाँ पर अगापे प्रेम है. I know. I'm from my native place. और मेरे गांव से मैं They used to this phrase, whatever Brother Branham said. और ये जो बातें भाई ब्रानम कहते हैं, मैं जानता हूँ इन बातों को. Because that time when he's having a scratching something, और itching something. और वो कहता है, भाई ब्रानम कहते हैं कि किसी को ऐसी खुजली हो रही है. So he will say, you scratch my back. और वो कहेगा कि तू मेरे पीठ को खुजा. And then we will do that one. और मैं उसको करूंगा. And then he will say, no, I'll scratch your back. और वो कहेगा कि अभी मैंने तेरे पीठ को खुजा, अभी तू मेरे पीठ को खुजा. This time. और इस बाजू में. Okay. हाँ ठीक है. If I will scratch you, scratch your back. अगर मैं तुम्हारे पीठ खुजाऊं, then you have to do it. तो तुमको भी मेरे पीठ को खुजाना होगा. But Jesus, लेकिन यीशु, whether you scratch or not, आप अगर उसके पीठ को खुजाओ या ना खुजाओ, every time standing with you. वो हमारे साथ में हर एक वक्त खड़ा है. Amen. Amen. We never loved him. हमने उससे कभी प्रेम नहीं but किया. But he loved you and me. लेकिन उसने हमसे प्रेम किया. Amen. Amen. You believe that? क्या आप विश्वास करते हैं? Amen. Amen. It is not you and me. और ये तुम और मैं नहीं हूँ. He chosen us, he loved us. उसने हमें चुना है और उसने हमसे प्रेम किया. Why we must love him? क्यों हम उससे प्रेम करना चाहिए? Because he loved us. क्योंकि उसने हमसे पहले प्रेम that किया. That is the reason he saved us. और ये उसने हमें बचाया है. वही कारण है. That is the reason we must Jesus. और यही कारण है कि हम कहना चाहिए कि हाँ यीशु, हम तुझसे प्रेम करते हैं. We must have the same love in our heart. हमारे जीवन के अंदर वही प्रेम होना Whether चाहिए. Whether our brother, our sister, they love us or not. और हमारे भाई और बहनें हमसे प्रेम करते हैं या नहीं करते हैं, लेकिन हम उनसे प्रेम करना चाहिए. That will show that we are the children of Jesus. वो बताएगा कि हम यीशु के बच्चे हैं. We are born of his incorruptible seed. और हम उसके अविनाशी बीज से हम लोग पैदा हो गए हैं. Amen. Amen. Okay, I think that it's a time to start the message. और मैं सोचता हूँ कि समय आया है कि अभी संदेश को शुरू करूं. Shall we start? क्या हम लोग शुरू करेंगे? Nobody's. कोई कुछ नहीं कह रहा है. Okay. There are many things. So this is a whole Bible. और सारा शास्त्र जो है. It's been written by God. और परमेश्वर ने उसे लिखा. Amen. Amen. Just like a Brother Branham says. भाई ब्रानम जैसे कहते हैं. If some producer. अगर कोई producer है. He wants to make a film. और कोई film को बनाना चाहता है. Then he will write the script. वो उस कहानी को लिखेगा. And after writing the script. उस script को लिखने के बाद. In that script. There will be so many characters. और स्क्रिप्ट के अंदर बहुत सारे कलाकार होंगे. There will be so many actors and actresses. और वहाँ पर बहुत सारे एक्टर्स एक्ट्रेस होंगे. Yes, sir. Right. How many you have seen cinema? और कितने लोगों ने सिनेमा देखा है? Very few. और बहुत कम लोगों ने देखा है. You are so nice people. और कितने अच्छे लोग हैं आप. Those who did not see the cinema. और जिन्होंने नहीं देखा वो बहुत अच्छे लोग हैं. We have to be like them. हमको उनके मानिंद होना चाहिए. We have seen cinema. हमने तो सिनेमा देखा है. But we have to be like them. लेकिन हमको उनके मानिंद होना है. Those who have not seen cinema. जिन्होंने सिनेमा देखा नहीं है. You may not gone into the theater. आप शायद थिएटर में नहीं गए होंगे. But theater is in a bedroom. लेकिन थिएटर बेडरूम के अंदर है. Under the blanket. और ब्लैंकेट के अंदर है. Because devil made a provision for you. क्योंकि शैतान ने बहुत सारा प्रोविजन बना के रखा है. True. Yes, sir. हाँ भाइयों. So now God is a producer.
और परमेश्वर वो निर्माता है. He wrote the script. और उसने उस कहानी को लिखा है. Amen. Amen. And he wrote the script. और उसने उस कहानी को लिखा. And he got the actors. और उसके पास में वो कलाकार भी है. And in that script. और उस कहानी के अंदर, उस स्क्रिप्ट के अंदर, there has to be a villain also. और उसके अंदर एक विलन भी होना चाहिए. पुराने दिनों के अंदर वेरी फ्यू ऑफ देम, बट दे वर सेइंग हु इज द विलन. और वहां पर वो पूछते थे कि कौन है इसके अंदर विलन, कौन है. हीरो इज द लॉर्ड जीसस क्राइस्ट. और हीरो जो यीशु मसीह है, he is having his bride. और उसकी वो दुल्हन है. आई वांट टू आस्क यू हु इज द विलन. और मैं पूछना चाहता हूं आपसे कि विलन कौन है. यस डेविल. और शैतान. हाँ भाइयों, without that, और उसके बिना, that story will not have really what you can say. मजा नहीं आएगा. मजा. और बिना विलन के उस कहानी में मजा नहीं आएगा. You see last up to the end. आप आखिर तक देखते हैं. Every time you see up to the end. और आखिर तक आप देखते हैं. That villain will be a great suspense. और वो विलन ऐसा सस्पेंस होगा जो आप पता नहीं चलेगा. Finally. लेकिन आखिर में. Finally. आखिर में. He's been exposed. वो खुल जाएगा. And you can see the end. और आप आखिर उसका देख सकते हैं. In every time. और हर एक कहानी. In every film. हर एक मूवी फिल्म के अंदर. The hero is a winner. और जो हीरो वो जीत जाता In है. एवरी फिल्म. और हर एक फिल्म के अंदर द विलन इज ए व्हाट यू कॉल लूजर. और जो विलन है ये वो हार जाता है. इन दिस बिग ड्रामा. और इस बड़े ड्रामा के अंदर भी गॉड इज ऑथर. और यीशु मसीह इसका लेखक है. ही गॉट अ सॉन्ग ऑल्सो. और इसके अंदर बहुत गीत भी है. Brother Branham said. और भाई ब्रैनम कहते हैं. He put that one everything. उसने यह इसके अंदर डाला है. And he hits the note. और वो नोट्स को बजाता है. In a right place. वो सही जगह में बजाता so है. Everything is so perfect. और हर एक चीज इतना सिद्ध है. This Bible is so perfect. और यह शास्त्र इतना सिद्ध है. Each and every character is so perfect. और हर एक जो इसके अंदर जो कलाकार है इतना सिद्ध है. The hero is so perfect. और हीरो इतना सिद्ध है. The bride is so perfect. और उसकी दुल्हन भी इतनी सिद्ध है. And devil is Yes. और शैतान जो है devil. और शैतान भी वो सिद्ध शैतान है. And everyone और हर एक जन is having the part. और उसका कुछ इसके अंदर भाग है. They have to do it. उनको करना है. They cannot do anything. वो बाकी कुछ नहीं कर सकते. You understand? क्या आप समझ रहे? Moses. मूसा वन ऑफ देम. नूहा वाज वन ऑफ देम. मूसा उसमें से एक, नूहा उसमें से एक था. जीसस और यीशु हैड चोजन. यीशु ने चुन लिया. फॉर इज दिस बिग ड्रामा. और उसके ये बड़े ड्रामा के लिए फुलिश मूर्ख ऐसे स्टूपिड और मूर्ख अनएजुकेटेड और अनपढ़ फिशरमैन और जो मछली पकड़ने वाले कारपेंटर और कारपेंटर्स शिफर्डर और जो भेड़ को चराते हैं. बट फ्रॉम अ डेविल साइड. लेकिन शैतान के बाजू में ऑल इंटेलेक्चुअल सब बुद्धिमान लोग. टू ग्रुप्स. दो झुंड है. सो द स्क्रिप्ट इज बीन रिटन. और जो कहानी है, जो स्क्रिप्ट है, पहले से लिखा हुआ है. आई डोंट ब्लेम जूडास. और मैं यहूदा को दोष नहीं देता. Even Jesus never told him, "You devil." और यीशु ने भी उसे कभी नहीं कहा कि तू शैतान है. How can we say to the brothers and sisters? और कैसे हम लोग अपने भाई और बहनों को कह सकते हैं? Everyone is doing their part. हर एक व्यक्ति अपना भाग पूर्ण कर रहा है. Perfect. सिद्ध बिल्कुल. If somebody is hating you, अगर कोई आपसे द्वेष करता है. Who knows that it has been written here? क्या जाने कि इसके अंदर वो शायद लिखा होगा. If somebody is speaking evil, अगर आपके खिलाफ कोई बुरा बात करता है. Why they do? Because it is written. क्यों कह रहे हैं? क्योंकि इसके अंदर वो लिखा है. Among 12 of them, one was Judas. और 12 में से एक यहूदा था. It is written. वो तो लिखा है. He will just do such kind of thing. He will sell Jesus Christ. और वो यीशु को बिक देगा.
Even before his birth, it is written. और उसके जन्म के पहले ही वहाँ पर लिखा है, right? He will kiss. और वो चूमेगा. Even it is written in that one. वो भी पहले से इस कहानी के अंदर लिखा है. Do you believe that? क्या आप विश्वास करते हैं? Do you believe that? क्या विश्वास करते हैं? Yes. So not when Judas was born. और ऐसा नहीं कि यहूदा का जन्म होने के बाद. Before his birth. लेकिन उसके जन्म के पहले. The script has been written. वो script पहले से एक कहानी लिखी गई है. And Judas must do it according to the word. और यहूदा को जैसे लिखा है उसको वो पूर्ण करना है. Amen. Amen. Each and every one of them, they must do according to the word. हर एक व्यक्ति को जैसे वचन के मुताबिक उनको पूर्ण करना है. Jesus must be born in Bethlehem. It is written. और यीशु का आप जन्म बेथलेम में होना है, ये तो लिखा है. Why Mary cannot help herself? आ मरियम उसको कुछ कर नहीं सकती. She was pregnant. और वो गर्भधारण उसने किया. Before coming to Joseph. और ये यूसुफ के पास आने के पहले. How it happened? It is written. कैसे हुआ? ये तो पहले लिखा है. Somebody will say, "Oh, Jesus when he was standing in a Pilate's hall." और यीशु मसीह पिलातुस के उस हॉल के अंदर खड़ा था. They were hitting him and. और बिना कारण के उसके पर वो उसको द्वेष कर रहे थे. They cannot do anything. वो तो कुछ नहीं कर सकते. It is written in a script. लेकिन ऐसा ही बिल्कुल शास्त्र के अंदर लिखा है. Whatever the people are doing. जो भी लोग कार्य को कर रहे हैं. It is written. वो पहले से लिखा है. Whatever you, the bride, is doing, it is written. जो भी दुल्हन तुम जो कर रहे हैं. God has given us the part to do. और परमेश्वर ने इसके अंदर लिखा है, हमें भाग दिया उसको करने के लिए. Amen. Amen. Perfect. सिद्ध है. No flaws. और किसके अंदर कोई भी दोष नहीं. Even every word. और हर एक वचन, हर एक शब्द, हर एक वाक्य, everything has been written. हर एक चीज इसके अंदर लिखा है. Every time the scripture was given, it is written. और शास्त्र भाग हर एक वक्त कहता है कि वह लिखा है. This has been done because it is written. और ये इसके लिए घटा क्योंकि ये ऐसा लिखा था. There has to be Judas. और वहाँ पर योदा होना है. There has to be unbelievers. और वहाँ पर अविश्वासी होना है. Somebody has to hate you. और कोई आपसे द्वेष करना है. Somebody must speak evil about you. और कोई आपके खिलाफ कुछ बुरा कहना है. If nobody will speak. अगर कोई आपके खिलाफ नहीं कहता. There will be no more fight in the picture. अगर इस चित्र के अंदर कोई फाइट नहीं होगी. Then the cinema will be flop. तो सिनेमा फ्लॉप हो जाएगा. But there is a fight. लेकिन इसके अंदर लड़ाई है. Perfectly said. और वो परफेक्ट है, सिद्ध है. You do your part. लेकिन आपके भाग को पूर्ण करना. Your part is different. आपका भाग भिन्न है, अलग है. Believers, they should not do the part of Judas. और विश्वासियों ने यहूदा के भाग को पूर्ण नहीं करना. Amen. Right. You don't take his part. आप उसका भाग नहीं लेना. Because that is not for you. वो आपके लिए नहीं है. To sell the truth, it is not for you. To sell the truth. और सच्चाई को बेचना ये आपका भाग नहीं है. To betray the truth, that is not your part. और सच्चाई को धोखा देना ये आपका भाग नहीं है. To hate your brother and sister, that is not your part. आपके भाई और बहनों को द्वेष करना ये आपका भाग नहीं है. Your part. लेकिन आपका जो भाग है. Is to love. What are other? कि एक दूसरे से प्रेम करना. Even if you know that he is a devil. अगर आप जानते भी हो कि वो शैतान है. My Jesus loved him. और यीशु ने उससे प्रेम किया. Amen. आखिर तक. Amen. Amen. Are we not happy? क्या हम खुश नहीं है? That something is for you to fulfill. कि हमारे लिए यहाँ पर कुछ पूर्ण करने के लिए कुछ भाग है. Why I am standing here? क्यों मैं यहाँ पर खड़ा हूँ? It is not the church. ये कलीसिया नहीं है. And you are not here. आप यहाँ पर ऐसे ही नहीं है. Because I am here. क्योंकि मैं यहाँ पर हूँ ऐसे इसके लिए. It is written. लेकिन ये सब बात इसमें लिखी है. But reward is the same for everyone. लेकिन जो हमारा जो रिवॉर्ड है वो बदला सब एक ही तरीका होगा. Amen. I don't know to start or not. और मैं नहीं समझता हूँ, जानता हूँ कि क्या शुरू करें. Let me tell you. और मुझे बताने दीजिए. I wanted to speak many things. और बहुत सारे बातों को मैं कहना चाहता था. Very hard. और बहुत कठिन भी है. If it was very hard for Jesus. अगर यीशु के लिए बहुत कठिन था. That's so close. इतना करीब होते हुए. Very close. बहुत करीब था. And is the devil. और वो शैतान जो है. वेरी डिफिकल्ट. बहुत कठिन है. इफ द लॉर्ड
will open your eyes. अगर ये प्रभु हमारे आंखों को अगर खोल देता है, if the Lord will open the seal for you, अगर प्रभु हमारे लिए वो मोहरों को खोल देता है, for me, हम मेरे लिए भी, and will show the family, और हमको अगर परिवार को दिखाता है, that you pastor, कि ये तुम पास्टर, all your family's been lost, तुम्हारा सारा परिवार तो खो गया है, my family. और मेरा परिवार माय दे लव मी सो मच आई लव देम सो और मैं मुझसे इतने प्रेम करते मैं उनसे इतना प्रेम करता हूं योर पीपल आर बीन लॉस्ट और तेरे लोग सब खो गए हैं माय दे हेल्प मी और उन्होंने तो मेरी मदद की एवरी टाइम दे आर एम्ब्रेसिंग मी और मेरे हर एक वक्त मेरे गले लगते हैं इफ द लॉर्ड विल ओपन दे आर ऑलरेडी लॉस्ट अगर परमेश्वर खोल के दिखाता है कि वो पहले खो चुके हैं देन हाउ यू विल फील तो हमको कैसे महसूस होगा वेरी हार्ड बहुत कठिन होगा That is the reason. और यही कारण था When it was shown, Brother Brian said, it was not revealed, it was shown to me. जब वो पहले तो कभी उसको बताया नहीं गया लेकिन वो उसके पर खोला गया Thousands and thousands of them. और हजारों लोग जिनको वो जानता था They have been lost. वो खो गए हैं He said, Lord, और उसने कहा प्रभु I cannot tell this thing to them. मैं ये बातें उनको नहीं कह सकता हूँ आई कैन नॉट टेल मैं ये बातें उनको नहीं कह सकता हूँ फैमिली और मेरा भी परिवार है आई गॉट ब्रदर्स एंड सिस्टर्स और मेरे भी भाई और बहने हैं टू होम आई लव जिनसे मैं प्रेम करता हूँ आई लव देम और उनसे मैं प्रेम करता हूँ लॉर्ड आई कैन नॉट टेल दिस और मैं प्रभु ये इन बातों को उनको नहीं बोल सकता हूँ गॉड शोन हिम लेकिन प्रभु ने उसको दिखाया आफ्टर ओपनिंग द सील उस मोहर के खुल जाने के बाद अंडर द सिक्स्थ सील और छठे मोहर के अधीन एवरीबडी Everybody's name was revealed. हर एक का नाम वहां पर प्रकट हुआ है Everybody's name. हर एक का नाम वहां पर प्रकट हुआ है What do you think then? आप इसके बारे में क्या सोचते हैं What do you think? आप इसके बारे में कैसे सोचते हैं What is your name and my name? हमारा नाम कहां पर लिखा है If it is in the Lamb's Book of Life. अगर ये मेमने के जीवन की किताब में अगर लिखा है Then. By the grace of God, प्रभु के अनुग्रह से हम लोग बचाए गए हैं But how you will know that? लेकिन हम उसको कैसे पहचान सकते कैसे जान सकते हैं I cannot tell. मैं तो नहीं बोल सकता हूँ You cannot tell. हाँ आप भी नहीं बोल सकते हैं But whatever it is when God is speaking. लेकिन जो भी कुछ है जो प्रभु बातें करता है You tell the Lord. आप प्रभु से कहना It is beyond my understanding. कि ये प्रभु मेरे समझ के परे है I don't know. मैं नहीं जानता हूँ But I want to walk with you. लेकिन मैं तेरे साथ चलना I चाहता want हूँ to give up my old life. और मेरे पुराने जीवन को मैं छोड़ देना I want चाहता हूँ give up my all the bad habits. और मेरे पुराने गंदे आदतों को छोड़ना चाहता हूँ All my bad company. और मेरे गलत संगत को मैं छोड़ना bad चाहता हूँ relation. और जो मेरे bad friendship. और मेरे गलत मित्र my bad character. और मेरे बुरे चरित्र को Lord, I want to give my life to you. प्रभु मैं मेरा जीवन तुझे देना चाहता हूँ Amen. So may God bless you. और परमेश्वर आपको आशीष करे We will pray for each other. हम लोग एक दूसरे के लिए प्रार्थना करेंगे We must have a wonderful atmosphere in the church. और कलीसिया के अंदर एक अच्छा वातावरण होना चाहिए I have not started the message. मैंने संदेश को तो शुरू भी नहीं किया But just I was giving the little thing. लेकिन कुछ बातों को मैं कह रहा था I wanted to just say many things. और बहुत बातों को मैं कहना चाहता But था I request you. लेकिन मैं आपसे विनती करता हूँ Whatever it has been in a church. और जो भी बातें कलीसिया में घटती है Whatever it is in between the family. और परिवारों के बीच में जो भी बातें हैं Between the brothers and sisters. और भाई और बहनों के बीच में You reconcile with आप each other. उनके साथ में मेल करना Amen. I'm so happy. और मैं इसके लिए खुश हूँ But let me tell you. लेकिन मैं आपसे कहता हूँ I love you so much. मैं आपसे बहुत प्रेम करता हूँ I love so much. और मैं आपसे भी बहुत प्रेम करता हूँ I love your family. और आपके परिवार से भी मैं बहुत प्रेम करता हूँ और परमेश्वर आपको बहुत अच्छे आशीष करे I didn't mean it. और मैंने इसका गलत नहीं समझना But God put some burden on. लेकिन परमेश्वर ने मेरे हृदय के अंदर कुछ बोझ डाला I want everyone. और मैं चाहता हूँ कि हर एक व्यक्ति they must come to the Lord. कि प्रभु के पास में वो आए Reconcile with each other. और एक दूसरे के साथ में वो मेल कर ले Family. परिवार के अंदर We must be bound with the love. और परिवार प्रेम से बन जाना चाहिए First love should be for the Lord Jesus. पहला प्रेम हमारा परमेश्वर के लिए होना चाहिए Then for our family. और उसके बाद में हमारे परिवार के Wife and children.
और मेरे और पत्नी और बच्चों के लिए फॉर द ब्रदर्स ब्रदर्स सिस्टर्स और भाई और बहनों के लिए गॉड ब्लेस ऑल ऑफ यू और परमेश्वर आप सभी को आशीष करे विल यू जस्ट डू दैट वन क्या हम लोग ऐसा कर पाएंगे नोबडी नोज हु इज हु कोई नहीं जानता कि कौन किस बाजू में कौन but, कौन but, है but Jesus is in our midst. लेकिन यीशु मसीह हमारे मध्य में है बिफोर गोइंग टू द रैप्चर हमको उठाए जाने के पहले बिफोर स्टेपिंग ऑन दैट हाईवे और उस हाईवे के उस महामार्ग के ऊपर कदम रखने के पहले गेट ऑल दिस स्पॉट्स एंड रिंकल्स में गो अवे और सारे दाग और धब्बे हमारे निकल जाए ही इज वेटिंग और वो रुखा है दैट समडे ही विल कम कि एक दिन वो आएगा इज लुकिंग फ्रॉम फार डिस्टेंस और दूर से वो देख रहा है स्टैंडिंग बियॉन्ड द अदर शोर और उसके किनारे के ऊपर खड़ा है दैट एक्सपेक्टिंग ही विल कम शी विल और आशा करता है कि वो आएगा वो आएगी जीसस इज हैविंग अ स्ट्रॉन्ग फेथ और यीशु मसीह का ऐसे मजबूत विश्वास है दैट माय सन माय डॉटर विल कि मेरा बेटा मेरी बेटी आएगी गॉड ब्लेस ऑल ऑफ यू परमेश्वर आप सभी को आशीष करे। Do you love Jesus Christ? क्या हम यीशु से प्रेम करते हैं? Amen. Amen. Forget all these differences. और सारे भेदों को आपके बीच में उसको भूल जाइए। Our personal differences. और हमारे जो व्यक्तिगत जो भेदभाव है उसको भूल जाइए। In the church, brothers, sisters, family. Parents and the children. और माता पिताओं के बीच में. Children and the parents. और बच्चों और माता पिता के. Husband wives. और पति और पत्नी के बीच में. Brothers brothers. भाई और भाइयों के बीच में. Just everything has to be settled down. हर एक बात सुलझनी चाहिए. May God bless all of you. और परमेश्वर आप सभी को आशीष करे. I want to tell the Lord. और मैं प्रभु से कहना चाहता हूँ. Lord, I don't know. मैं नहीं जानता हूँ. Brother Branham says. भाई ब्रैनम कहते हैं. I am 55 running now. मैं 55 साल का हो गया हूँ. Natural way. और नैसर्गिक रूप से माई टाइम इज ओवर मेरा समय तो खत्म हो रहा है हार्डली हाउ मेनी इयर्स और शायद कुछ साल बचे आई थिंक माई सेल्फ और जब भी मैं मेरे बारे में सोचता हूं आई डोंट नो मैं नहीं जानता प्रभु इफ योर कमिंग इज डिलेड अगर तेरा आना दूर है जस्ट लीड देम एंड गाइड देम प्रभु तू इनकी अगुवाई कर उनको रास्ते में तेरे मार्ग में चला गिव देम द बेस्ट और आपको उनको सबसे उत्तम बात को उनको देना बट इवन मी टू नेचुरल वे और मेरे भी नैसर्गिक स्थिति जो दैट माय टाइम इज आल्सो ओवर और मेरा समय भी पूर्ण हो गया है बट लेट अस गो टुगेदर लेकिन हम लोग साथ साथ जाएंगे डू यू लव हिम क्या उसे प्रेम करते हैं Amen. God bless all of you. और परमेश्वर आपको आशीष करे विल यू शेक योर हैंड्स विथ योर नेबर क्या हम हमारे संगियों के साथ God bless you. हाथ मिला सकते हैं और कह सकते हैं God bless you. God bless you. प्रभु आपको आशीष करे प्रभु आपको आशीष करे Amen. God bless you. God bless all of you. और परमेश्वर आप सभी को आशीष करे और कौन सा गीत गाएंगे हम लोग एनी लेट मी वो ब्लेस्ड लॉर्ड इन द वे ओ हैप्पी डे वी कैन सिंग ओ हैप्पी डे आमेन और हैप्पी डे हम लोग खड़े हो सकते हैं समबडी कैन टेल द नंबर आर वी हैप्पी दिस मॉर्निंग क्या हम सुबह के समय में खुश है आमेन सो विल टेक दैट वन ओ हैप्पी डे और उस गीत को हम लोग गाएंगे ग्लोरी हालेलुया 184 Be happy and sing. हम लोग खुश होकर इस गीत को गाएंगे ओ हैप्पी डे और हम लोग ऐसा नहीं कहेंगे कि ओ हैप्पी डे सिग्निता लेकिन हम लोग आनंद के साथ उस गीत को गाएंगे ओ हैप्पी डे That fills my joy on the day I say. चाहता है हम लोग आगे आ सकते हैं Oh, happy.
Jesus walks away. Oh, happy born.
Hallelujah.